السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد آج کی یہ ہماری ملاقات یا بیٹھک اللہ تعالیٰ کا ایک انعام ہے, ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, اس لیے کہ امت محمدیہ جسے کہتے ہیں یہ علم والی امت ہے. اس کی جو فضیلت ہے وہ علم کی وجہ سے ہے, اور خیر اس امت کے اندر اس وقت تک باقی رہے گا جب تک اس کا تعلق علم سے باقی رہے, اور بالخصوص علم میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی جو بنیادی چیزیں کتاب و سنت, ان کا علم, اور سلف صالحین نے اس کتاب و سنت کو جس طرح سمجھا تھا اس طرح سمجھنے کی کوشش کرتے ہوئے جو علم حاصل کیا جاتا ہے یہ خیر کی ضمانت ہے. تو میں اس حیثیت سے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص انعام سمجھتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ جو ملاقات ہے یا آج کی ہماری یہ جو مجلس ہے وہ طلب علم کے سلسلے ہی میں ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں, آپ وہاں بیٹھے ہیں, لیکن طالب علم کی حیثیت سے ہم دونوں برابر ہیں. آدمی جہاں سن کر حاصل کرتا ہے وہیں بہت کچھ سناتے ہوئے اسے حاصل ہوتا ہے, یہ تجربہ جو ہے بتاتا ہے. موضوع جو آج کی اس ملاقات کے لیے مناسب سمجھا گیا تھا وہ جیسا کہ آپ نے اعلان میں دیکھا, اصول دین, دین کے اصول کیا ہیں, یہ ہم جو ہے سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس کے اندر طریقہ تقریر کا نہیں ہوگا, درس کے انداز میں ہم لوگ چلیں گے, رک رک کر ایک ایک مسئلہ سمجھتے ہوئے آگے بڑھیں گے. اگر کوئی مسئلہ جس پہ گفتگو ہو رہی ہے اگر کہیں نہیں سمجھ میں آتا ہے تو آپ درمیان میں روک کر پوچھ سکتے ہیں, اس لیے کہ مقصد ہے ہمارا سمجھنا, سمجھ کر ہم آگے بڑھیں گے. بغیر سمجھے آگے بڑھ جائیں اور بعد میں کوئی اشکال باقی رہ جائے یہ کسی صورت مناسب نہیں ہے. درس کا عنوان چونکہ اصول دین رکھا گیا تو اس کا پس منظر آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں. دیکھیے دین کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, یہی دین ہے. دین یہی دو چیزیں ہیں, یا تو رب کی کتاب ہے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ان دونوں کی تفسیر نبی نے جو صحابہ کو سمجھائی, صحابہ نے جو تابعین کو سمجھائی, تابعین نے تبع تابعین کو, جو سلسلہ چلا وہ ساری تفسیر اور تشریح ہے. بنیاد اگر کہیں تو دین دو ہی چیزیں, ایک رب کی کتاب ہے, دوسری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اہل علم نے, علماء اسلام جو مشہور گزرے ہیں, اور بالخصوص وہ علماء جن کو ہم اسلامی تاریخ میں چوٹی کے علماء کہتے ہیں, بہت اونچے درجے کے, اونچے درجے کے علماء, جنہوں نے قرآن کو بھی پوری گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بھی پوری گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کی, اور دین کا مکمل تصور جسے کہتے ہیں, عقیدہ, عبادات, اخلاق, معاملات, سیاست, ساری چیزیں دین کے جتنے میدان ہو سکتے ہیں, یعنی بندے اور رب کا تعلق جسے ہم جو ہے سب سے اللہ تعالیٰ, سب سے پہلے عقیدہ جسے جو ہے بنیاد کہی ہے, اس کے بعد عبادات جو بندے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان تعلق کو کہتے ہیں, تیسری چیز ہے اخلاقیات جو انسان کا اپنے نفس کے ساتھ معاملہ ہے, چوتھی چیز یہ معاملات کی قبیل سے کہیے جو انسان کا دوسروں کے ساتھ ہوتا ہے, اور پانچویں چیز میں نے کہی سیاست, بالعموم پوری قوم کے مسائل, مسلم قوم کی بحیثیت قوم یا مسلم قوم کے دوسروں کے ساتھ مسائل. ان سارے ابواب کو جنہوں نے پوری گہرائی کے ساتھ سمجھا, پوری گہرائی کے ساتھ اور پوری باریکیوں کے ساتھ جن علماء نے سمجھا, ان علماء نے
بعض مختلف علماء ہیں جیسے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، عثمان بن سعید دارمی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابو داؤد السجستانی رحمۃ اللہ علیہ، ایسے بہت سارے علماء ہیں. اس وقت سب کے اقوال جمع کرنا مقصد نہیں ہے، لیکن ایسے علماء جنہوں نے دین کی گہرائی میں اتر کر ساری حقیقتوں کو سمجھنے کی کوشش کی، انہوں نے خلاصے کے طور پر یہ بات پیش کی ہے. جیسے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات کہی کہ اصول الدین علی ثلاثتی احادیث، دین کی بنیادیں تین حدیثوں پر ہیں. یہ تین حدیثیں اگر سمجھ لیں تو گویا دین کا خلاصہ آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. اور اس کے بعد امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے تین حدیثیں گنائی، تین حدیثیں گنائی. سب سے پہلے حدیث عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن كانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله ومن كانت ہجرته لدنیا یصیبها اب امرأة یتزوجها فہجرته الى ما ہاجر الیہ. بخاری اور مسلم کی روایت ہے. یہ پہلی حدیث گنائی امام احمد نے. دوسری حدیث امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے بتائی، عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. یہ بھی بخاری اور مسلم کی روایت. تیسری حدیث امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی، عن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحلال بین والحرام بین وبینهما مشتبہات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبہات استبرأ لدینه وعرضه ومن وقع في الشبہات وقع في الحرام كالراعی يرعى حول الحما يوشك ان يقع فيه الا وان لكل ملك حما الا وان حما الله محارمه الا وان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. یہ بھی متفق علیہ. یہ تین حدیثیں امام احمد نے بیان کی. ایسے کچھ علماء نے کہا کہ دین کی بنیاد تین حدیثوں پہ، جیسے یہ تین حدیثیں امام احمد نے کہیں. اسی سے ملتی جلتی بات امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی منقول ہے. حدیث انما الاعمال بالنیات کی تشریح کے وقت اس قول کو نقل کروں گا میں آپ کے سامنے. کچھ علماء نے چار حدیثوں کا ذکر کیا کہ نہیں، ان تین کے ساتھ ایک اور حدیث بھی ہے، وہ ہے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ. کچھ علماء نے اس چوتھی حدیث کے ساتھ پانچویں ایک اور حدیث ملائی، ملا کر جو یہ بتایا کہ اس کے ساتھ اگر ہم حضرت عبداللہ ابن مسعود کی وہ مشہور حدیث کہ اخبرنی الصادق المصدوق علیہ الصلاۃ والسلام ان احدکم یجمع خلقہ فی بطن امہ، لمبی حدیث ہے، اس کا ذکر کیا. کچھ علماء نے ایک اور حدیث بھی بڑھائی ان حدیثوں میں سے، کچھ حدیثوں کو نکال کر ان کی جگہ، جیسے حدیث لا ضرر ولا ضرار. مقصد کیا ہے؟ یہ میں نے بڑی تیزی سے آپ کے سامنے صرف سنا دی یہ باتیں، یہ بتانے کے لیے کہ اہل اسلام میں سے جو مقتدر علماء گزرے جنہوں نے دین کی گہرائی کو سمجھا، انہوں نے آپ کے لیے، آپ کی آسانی کے لیے یہ بات بتانی چاہیے کہ آپ ان بنیادی حدیثوں کو، چاہے وہ تین والی بات ہو یا چار والی بات ہو یا پانچ والی بات ہو، ان حدیثوں کو پوری گہرائی کے ساتھ سمجھ جائیں گے تو دین کا ایک واضح تصور آپ کے پاس آ جائے گا. جیسے کسی بھی فیلڈ کی بیسک نالج آپ کے پاس ہو تو اس کی بیس پہ آپ اپنے آپ کو بلڈ کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو جو ہے بنا سکتے ہیں، تعمیر کر سکتے ہیں اپنے آپ کی. تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ان حدیثوں کی صحیح سمجھ آپ کو آ گئی، ان حدیثوں کی صحیح سمجھ آپ کو آ گئی، تو اس کی بیس پر آپ اپنی نالج کو، اپنے علم کو بڑھا سکتے ہیں، آگے بڑھا سکتے ہیں. ایک صحیح تصور جو ہے آپ کو مل جائے گا. جیسے عمارت بنانے والے کے پاس ایک صحیح ڈھانچہ ہو تو اس کے اندر رنگ جیسا بھرنا چاہے، جیسے وہ ترتیب بنانا چاہے بنا سکتا ہے، لیکن بیس جو ہے وہ صحیح بننی چاہیے. تو مقصد ائمہ کرام نے جو یہ اصول الدین علی ثلاثتی احادیث یا جو بھی کا، اس کا مقصد سب سے پہلے سمجھیں کہ ان حدیثوں کو پوری گہرائی کے ساتھ اگر آپ سمجھیں گے تب جو ہے آپ کے پاس دین کا ایک واضح تصور آئے گا، بہت ہی واضح تصور آپ کے سامنے آئے گا. میں اس وقت، جیسے میں نے کہا کہ مختلف علماء نے تعداد الگ الگ بتائی ہے، میں اس وقت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے جو بات کہی
तीन हदीसों को बुनियाद बनाकर उससे उस पर अपनी गुफ्तगु शुरू करता हूँ। इब्तिदा में इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि उसूलुद्दीन अला सलासती अहादीस, दीन की बुनियाद तीन हदीसों पर है। तीन हदीसें हैं कि अगर इनकी समझ आपको आ गई तो इंशाअल्लाह आप जो है दीन के मसाइल को समझने लगेंगे। इन तीन हदीसों को इमाम अहमद ने क्यों मुंतखब किया, क्यों इन तीन को ही मुंतखब किया, या कैसे ये जो है दीन का खुलासा हो सकते हैं, पहले इस नुक्ते को हम समझ जाएंगे। ये तीन हदीसें इमाम अहमद कह रहे हैं कि ये दीन का खुलासा है, दीन की बुनियाद है ये तीन हदीसें। क्यों यही तीन हदीसें काफी हैं क्या, ये इस नुक्ते को हम जो मतलब समझने की कोशिश करते हैं। देखिए आप ये मसला समझ लीजिए कि दीन जिसे कहते हैं शरीयत जो हमारे सामने है, उसमें कुछ अहकाम हैं या कुछ अवामिर हैं और कुछ नवाही, कुछ कामों के करने का हुक्म दिया गया है और कुछ कामों से हमें रोका गया है। दीन क्या है, यही है बस, कुछ काम हम लोगों को करने हैं और कुछ कामों से हमको रुकना है। दीन यही चीज़ है, इसके अलावा और कुछ नहीं। आप अकीदे के बाब में ले लें, कुछ अकीदा रखने का हुक्म है, कुछ गलत बातों से बचने का हुक्म है। इबादत ले लें, कुछ तरीके हैं इबादत के, वही करने का हुक्म है, उससे हटकर दूसरे काम इबादत के नाम पर करना जायज़ नहीं है। मुआमलात कुछ हलाल हैं कुछ हराम हैं, हलाल को करना है हराम से बचना है। ऐसे ही अगर आप देखते जाएंगे तो मामलात जो है सिर्फ दो ही बातें, सारे मामलात सिर्फ दो बातें, कुछ काम करने हैं और कुछ कामों से हम और आपको रुकना है। यही दीन है हमारा। हमारा दीन जो एक ज्यादा तफसील अगर कहना चाहे मुख्तसर, आप समझ लें बस इतनी दो बातें, कुछ करना है कुछ रुकना है। और ये बात हजरत नुमान इबन बशीर की हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई कि अल हलालु बय्यिनुन वल हरामु बय्यिनुन, कि हलाल चीजें क्या है ये वाज़े कर दी गई हैं, वल हरामु बय्यिनुन हराम चीजें क्या हैं वाज़े कर दी गई, इनके दरमियान कुछ मुश्तबह चीजें। बस औकात आदमी को जो है सही इल्म ना होने की वजह से या मसले की सही समझ ना होने की वजह से कुछ मामलात मुश्तबह हो जाते हैं, पता नहीं चलता आदमी को यह हराम है कि हलाल है। उसके मुतालिक शरीयत ने यह कहा कि आदमी उससे भी बच जाए ताकि हराम से बच जाए। तो कहा दीन जब यही है, बुनियाद क्या है, कुछ काम करने हैं कुछ बचना है, तो हजरत नुमान इब्ने बशीर की हदीस ने इस सारे दीन का खुलासा पेश कर दिया हमारे सामने। अब इस पर अगर हमें अमल कर रहा है, चाहे अवामिर अहकाम पर अमल करने की बात हो या नवाही जिससे हमें रोका गया है उससे बचने की बात हो, तो इन दोनों के अंदर हमारे लिए दो चीज, दो शर्तें, हमारा जो अमल है, हमारा जो अमल है उसकी कबूलियत के लिए दो शर्तें, जिसे आप आम तौर पे सुनते हैं कबूलियत अमल के शराइत के नाम से। क्या शर्तें हैं कोई बता सकते हैं? अमल के कबूल होने के लिए दो शर्तें, क्या शर्तें हैं? नियत खालिस हो अल्लाह के लिए, नियत खालिस हो अल्लाह के लिए, एक शर्त। दूसरी सुन्नत के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो एक तरफ हुआ दीन जिसकी तर्जुमानी नुमान इब्ने बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस ने की, और दूसरी तरफ यह हुआ कि इस दीन पर अमल करने, यानी ये दीन अगर हम अमल करते हैं तो इसके काबिल कबूल होने के लिए दो शर्तें, एक है नीयत का खालिस होना और दूसरा है अमल का सुन्नत के मुताबिक और मुआफिक होना। और यही दो बातें इमाम अहमद ने बकिया दो हदीसों के इंतखाब के जरिए बतानी चाहिए। जैसे क्या पहली हदीस इन्नमल आमालु बिन्नियात, इन्नमल आमालु बिन्नियात, तो दीन का आमाल की कबूलियत का दारो मदार नीयतों पर है, तो गया इसमें इखलास नीयत की तरफ इशारा, इखलास नीयत की तरफ इशारा। और दूसरी बात है सुन्नत से मुआफ़क़त करना, सुन्नत रसूल के मुआफ़िक़ होना। वो बात हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की हदीस में कि मन अहदथ फी अम्रिना हादा मा लैस मिन्हु फहुव रद्द, कि जो आदमी ऐसा कोई काम करे जो हमारे इस दीन में नहीं है तो वो काम मर्दूद है, वो ठुकरा दिया जाएगा, वो कबूल नहीं किया जाएगा अल्लाह के पास। तो गए क्या बात हुई, इमाम अहमद के जुमले का मतलब अब इस थोड़ी सी वजाहत के बाद जो समझ में आता है वो ये कि इमाम अहमद ने यह कहना, ये कहा कि दीन का खुलासा सिर्फ तीन हदीसों पर है। एक हजरत उमर की हदीस इन्नमल आमालु बिन्नियात, जिससे मालूम होता है कि आदमी का अमल खालिस होना चाहिए। दूसरी हदीस हदीस आयशा मन अहदथ फी अम्रिना हादा,
جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کا عمل جو ہے سنت کے مطابق ہونا چاہیے, سنت کے مطابق ہونا چاہیے. اور تیسری چیز حضرت نعمان ابن بشیر کی حدیث میں جو بتائی گئی, الحلال بین والحرام بین, کہ دین کچھ طے شدہ معاملات کا نام ہے, طے شدہ معاملات کا نام ہے, اس پہ آپ کو عمل کرنا ہے. یہ دین ہے اور اس دین پر ان دو شرائط کے ساتھ عمل کر لو تو تمہیں جو ہے مطلب دین کی حقیقت حاصل ہو جائے گی. گویا بات کیا ہوئی, بات یہ سمجھ میں آئی اب تک کی گفتگو سے کہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے بنیاد جو آدمی کو دی ہے وہ یہ کہ بحیثیت طالب علم سب سے پہلے آپ ان تین باتوں کو سمجھ لیں کہ دین جسے کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا, اللہ کے نبی نے واضح کر دیا. ایک جو ہے الحلال مبین والحرام مبین والی بات, کہ ہر چیز اللہ کے نبی نے واضح طور پہ بیان کر دیا. کچھ چیزیں مشتبہ ہوں گی, وہ آدمی کی کم علمی کی وجہ سے یا نا سمجھی کی کسی وجہ سے ہو سکتی, لیکن اس سے بھی آدمی بچ جائے تاکہ حرام سے بچے, جیسا کہ تفصیل کے وقت پڑھیں گے ہم. یہ پہلی بات ہے. اور اس کے بعد طالب علم کی حیثیت سے دوسری دو بنیادیں یاد رکھیں کہ ہماری نیتوں میں اخلاص ہو, اور دوسری چیز جو ہے تیسری چیز سنت کے مطابق ہو. تو اسی لیے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اصول الدینی علی ثلاثۃ احادیث, ان میں سے جو دو باتیں ہیں, پہلی دو باتیں, ایک تو جو ہے نیت کا مسئلہ, دوسرا مسئلہ ہے وہ ہے سنت رسول سے موافقت کا مسئلہ جسے ہم نے بدعت کا مسئلہ کہا. یہ دو باتیں انشاءاللہ جو مطلب ذرا تفصیل سے آج ہم لوگ سمجھیں گے, اور خاص طور پہ نیت کا جو باب ہے اسے ہم سمجھیں گے. عمل کی قبولیت کے لیے, عمل کی قبولیت کے لیے یہ دو شرطیں بڑی اہم ہیں, یہ دو شرطیں بڑی اہم. اللہ تعالیٰ نے سورہ ملک میں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ ملک کے اندر, الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ تعالیٰ کی ذات نے اپنی تعریف کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات وہ ذات ہے جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا, لیبلوکم تاکہ تم کو آزمائے, ایکم احسن عملا کہ عمل کے اعتبار سے تم میں سے بہتر کون ہے, تم میں سے بہتر کون ہے. ایوکم احسن عملا, عمل کے اعتبار سے بہتر کون ہے, یا عمل کس کا بہتر ہے, کون سا عمل بہتر ہے کس کا, یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں. فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے, فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہ احسن عملا جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بہتر عمل کس کا, اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ بہتر عمل وہ ہے جو اخلصہ و اصوبہ, جو خالص ہو اور جو ٹھیک ہو درست ہو. اخلصہ و اصوبہ, یہ کہنے کے بعد خود کہتے ہیں لأن العمل اذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل واذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل. کہتے ہیں اس لیے کہ عمل اگر خالص ہو, آدمی کی نیت اچھی ہے, صحیح نیت ہے, اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا یہی مقصد ہے, اور کوئی اس کی نیت نہیں, لیکن طریقہ اس کا غلط ہے, عمل خالص ہے لیکن ثواب نہیں ہے, صحیح نہیں ہے, طریقہ صحیح نہیں ہے, تو وہ عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوگا. یا اگر الٹی ترتیب ہو جائے کہ طریقہ صحیح ہو, بالکل سنت کے عین مطابق عمل کر رہا ہے, لیکن اس میں اخلاص اگر نہیں ہے, تو کہا کہ یہ عمل بھی قابل قبول نہیں ہوگا. یہ فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بیان فرمایا, کہا اخلصہ احسن عملا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا, تو کہا تم میں سب سے بہتر عمل کے اعتبار سے, کہا اخلصہ واصوبہ, جو ایسا عمل کرے جو خالص ہو اور ایسا عمل کرے جو صحیح ہو, یعنی سنت کے مطابق ہو. یہ فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا. اور اس تفسیر کی طرف قرآن مجید میں بھی اشارہ موجود ہے, سورہ کہف کی جو بالکل آخری آیت ہے, فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, کہ جو آدمی اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو, یعنی یقین ہو جسے کہ اللہ کے سامنے جانا ہے, فلیعمل عملا صالحا, اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے, نیک عمل کرے یعنی جو سنت کے مطابق ہو عمل, ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, اور اپنے رب کی عبادت میں یعنی اس نیک عمل کے اندر کسی کو شریک نہ کرے, یعنی اخلاص ہو. یہ دو شرطیں اسلامی شریعت نے جو بیان کی ابھی فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ کے قول میں جو ہم نے دیکھی, وہ قرآن مجید کی اس آیت کے اندر بھی بتائی گئی ہیں. یہ بات جب ہماری سمجھ میں آ گئی کہ پہلی بات نیت اور دوسری چیز ہے سنت, نیت اور سنت یہ دونوں لازمی چیزیں ہیں, کہ سنت
کے مطابق ہو لیکن نیت درست نہ ہو تو قبول نہیں، یا نیت درست ہو سنت کے مطابق نہ ہو تو عمل مردود ہو جاتا ہے۔ تو یہی دو چیزیں آج ہم لوگ آج کی اس پورے ورکشاپ میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ پہلی چیز ہم لیتے ہیں، یہ سمجھیے کہ ایک تمہید تھی، ایک ہمارے اپنے موضوع کو سمجھنے کے لیے بنیاد تھی جس کے ذریعے ہم موضوع میں داخل ہو رہے ہیں۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے جو حدیث بیان کی کہ جسے اصول دین کی بنیادوں میں سے پہلی بنیاد قرار دیا، وہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے۔ کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے۔ انما اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں حصر، حصر کے معنی یہ مطلب ہوتا ہے کہ ساری باتیں گھیر کر اسی کے اندر جو گھیر دی گئی، ساری باتیں سمیٹ کر اسی کے اندر گھیر کر رکھ دی گئیں۔ انما الاعمال بالنیات یعنی اعمال کا کلی طور پہ دار و مدار، کلی طور پہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ وانما لكل امرئ ما نوى، اور ہر آدمی کو وہی ملے گا جس کی اس نے نیت کی، جو اس کی نیت تھی۔ فمن كانت ہجرته، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس آدمی کی ہجرت، فمن كانت ہجرته الى الله ورسوله، جس آدمی کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف تھی، فہجرته الى الله ورسوله، تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول ہی کی طرف ہے۔ ومن كانت ہجرته لدنيا، اور جس آدمی کی ہجرت دنیا کی خاطر تھی، یصیبھا جسے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے یا حاصل کر لے گا، اب امرأتین یا کسی عورت کی خاطر تھی، یا تزوجھا جس سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے یا شادی کر لے گا، فہجرته الى ما هاجر الی، تو اس کی ہجرت اسی چیز کی طرف ہے جس کی طرف اس نے ہجرت کی۔ یہ حدیث کا ترجمہ ہوا۔ حدیث میں جو بات بنیادی بات بتائی گئی ہے وہ ہے نیت، نیت اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ سب سے پہلا جملہ آیا ہے اعمال، اس میں عمل سے مراد کون سا عمل ہے؟ اس لیے کہ عمل کے معنی اردو میں اگر بولیں گے تو کام، کام، کوئی بھی کام کریں آپ اس کو عمل کہتے ہیں، اچھا برا، عبادت، معاملات، کھیل کود، کچھ بھی کریں آپ اس کو جو ہے عمل کہتے ہیں عربی زبان میں۔ یہاں انما الاعمال بالنیات، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، تو یہاں عمل سے مراد کیا ہے؟ علماء کے دو قول ہیں اس مسئلے میں، یہاں جو ہے دو باتیں کہی گی۔ سب سے پہلے پہلا قول یہ بتایا گیا، بعض علماء نے یہ کہا کہ یہاں عمل سے مراد عمل شرعی ہے، یعنی شریعت کے اندر جو مطلوبہ کام ہے عمل شرعی، عمل سے مراد عمل شرعی، شریعت میں جو مطلوب کام ہے۔ تو یہ بتایا جا رہا ہے اگر عمل شرعی ہو تو حدیث کے ٹکڑے کا مطلب کیا ہوگا؟ کہ عمل شرعی نیت کا محتاج ہے۔ انما الاعمال بالنیات، اس کا مطلب یہ ہوا اگر عمل سے مراد عمل شرعی لیں آپ، کہ عمل شرعی نیت کا محتاج ہے، بغیر نیت کے کوئی بھی شرعی عمل قابل قبول نہیں ہوگا۔ جیسے آپ گئے جا کر جو ہے مطلب وضو کرنے کے لیے گئے، گرمی ہو رہی تھی، باہر سے آئے، گھر میں داخل ہوئے، کوئی آپ کی نیت نہیں وضو کی، کہ جو پاکی حاصل کرنا ایک جو مقصد ہے وہ نہیں، گئے گرمی ہے، آپ نے جو ہے بالکل وضو کے طریقے پہ شروع سے لے کر آخر تک منہ ہاتھ دھلا، سب کچھ بالکل مساح کے ساتھ سب کیا، لیکن آپ کی نیت جو ہے وہ پاکی حاصل کرنے کی نہیں، تو عمل شکل کے اعتبار سے شرعی ہے، شکل کے اعتبار سے شرعی ہے کہ آپ نے وضو کے اعمال پورے انجام دیے، لیکن یہ عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں، یعنی ایسے منہ ہاتھ دھونے کی بنیاد کو بنیاد بنا کر آپ جا کے نماز نہیں پڑھ سکتے، اس لیے کہ آپ کی نیت وضو کی نہیں تھی۔ تو یہ بتانا مقصد ہے کہ الاعمال الشرعیہ جسے کہتے ہیں، اگر عمل سے مراد شرعی عمل ہے تو یہ نیت کا محتاج ہے، بغیر نیت کے عمل قابل قبول نہیں ہوتا ہے، یہ بتانا مقصد ہے۔ یا اس کے ایک اور چھوٹا سا مطلب دوسرے، اس لیے کہ میں آگے تفسیر کروں گا تو یہ دونوں فرق آپ کو سمجھ میں آئیں گے انشاءاللہ، کہ عمل شرعی جو ہے اس میں آدمی کی نیت جو ہے زیادہ اہم ہے،
कि उसका दारो मदार कबूलियत के लिए, अल्लाह ताला के पास कबूल होने के लिए, अल्लाह ताला के पास अमल शरई के कबूल होने के लिए नीयत की दुरुस्तगी जरूरी है, अल्लाह के पास कबूल होना। एक तो वो अमल जो है सही होना, अमल सही होना, और दूसरा फिर अल्लाह के पास काबिल कबूल होना। एक अमल सही होना और सही अमल अल्लाह के पास मकबूल होना। तो पहला मतलब जो बताया मैंने कि अमल शरई सही होने के लिए नीयत होना जरूरी है, ये मतलब है। या दूसरा मतलब ये ले कि सही होने के बाद अल्लाह के पास कबूल होने के लिए नीयत की दुरुस्तगी जरूरी है। इसको जरा अच्छी तरह समझे आप, दोनों में जो जरा सा फर्क है हल्का सा। हम बात कर रहे हैं इन्नमल आमालु बिन्नियात की। मैंने कहा आमाल इसमें दो मुराद हो सकते हैं। एक तो बाज़ उलमा ने कहा इससे मुराद आमाले शरईया, यानी जिसे शरई अमल कहते हैं, शरीयत ने जिसके करने का हुक्म दिया है, अमले शरई। तो अमले शरई का दारो मदार नीयत पर है। क्या मतलब है? कहा इसकी दो मफहूम निकल सकते हैं। एक ये कि इस अमल के सही होने के लिए, सही होने के लिए कि हाँ ये अमल शरई बना, बनने के लिए नीयत जरूरी है। अगर नीयत के बगैर शक्ल सिर्फ अंजाम दे दी जाए तो वह अमल शरई नहीं होगा, जैसे वजू की मैंने मिसाल दी। और दूसरी चीज है कि आपने नीयत के साथ सही तरीके से अमल तो कर लिया, लेकिन अल्लाह के पास कबूल होने के लिए उसमें इखलास जरूरी है। ये पहला मतलब हुआ, या यूं समझिए कि आमाल से अगर अमल शरई मुराद हो तो उसका यह मफहूम हुआ, अमल शरई अगर मुराद हो तो। दूसरे कुछ उलमा ने कहा कि आमाल से मुराद सिर्फ शरई अमल नहीं है, आमाल से मुराद शरई अमल नहीं, आम अमल मुराद है, आम काम, कोई भी काम, खास शरई काम मुराद नहीं है, आमाल से मुराद आम कोई भी काम, इंसान का हर काम। मतलब क्या होगा अगर आम काम मुराद लेते हैं, आमाल से मुराद आम काम है, तो इसका मतलब क्या होगा? कहा कि अन्ना इन्नमल आमालु बिन्नियात, इसका मतलब यह हुआ कि इंसान के जो आमाल होते हैं, चाहे वो दीन का काम हो या दुनिया का काम हो, मुबाह काम, खाना पीना, चलना फिरना, खेलना कूदना, किसी से मिलना मिलाना अपनी जरूरत के लिए, कोई शरई मकसद लेकर नहीं, ये मुबाह काम सब जो है, कहे कि ये सारे कामों के अंदर, इन सारे कामों के अंदर इंसान को सवाब व अजाब का जो मामला होगा उसकी नीयत के मुताबिक होगा। बसा औकात शरई अमल, शरई अमल नीयत में खलल हो तो क्या होता है, वह सवाब का काम बनने के बजाय अजाब का काम बन जाएगा। और कभी ऐसा होता है, कभी ऐसा होता है कि आम दुनियावी काम, आम दुनियावी काम है, लेकिन उसमें आदमी की नीयत अगर जो है सवाब की बन जाती है। मसला आगे वाजे होगा तो बताऊं, आम काम शरई काम नहीं, फी नफसी आम काम है, लेकिन आदमी की नीयत अगर दुरुस्त उसे हो जाए, तब्दील हो जाए, जरा सी तब्दील हो जाए, जैसे मिसाल के तौर पे एक आदमी का खाना खाना, खाना आदमी किस लिए खाता है? पेट को भूख खत्म करने के लिए। एक आदमी भूख मिटाने के लिए खाता है, बात खत्म हो जाती है। लेकिन वही एक आदमी जो है इस नीयत से खाता है कि मैं ये खाना खा रहा हूं ताकि इसके जरिए मेरा जिस्म जो है मजबूत रहे और मैं अल्लाह ताला की इबादत सही तरीके से अंजाम दे सकूं। तो नीयत क्या करती है? एक मुबाह अमल को मुस्तहब अमल के दर्जे में ले जाती है, एक आम अमल को उसे सवाब का काम बना देती है। तो उलमा ने यह बात कही कि अल-आमालु बिन्नियात में आम लफ्ज कहा गया। दूसरे बाज़ उलमा ने कहा कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल आम कोई भी काम है, यह नीयतों के ताबे होता है। आदमी की नीयत जैसी होगी फेल वैसा बनेगा। अगर अल्लाह के तकर्रुब के लिए करेगा, अल्लाह से कुर्बत हासिल करने के लिए करेगा, तो वह काम अल्लाह से कुर्बत का जरिया बनेगा, चाहे वह शरई शरीयत ने जिसका हुक्म दिया वो अमल हो या आम काम आदमी सवाब की नीयत से करता हो, जैसी तफसील में आपके सामने आगे बयान करूंगा। ये इन्नमल आमाल में अल आमाल का जो पहला टुकड़ा, उसकी वजाहत मैंने आपके सामने की। हदीस का जो दूसरा लफ्ज है बिन्नियात, बिन्नियात कि आमाल का दारो मदार नीयतों पर है, या बिन्निया, बाज़ रिवायतों में लफ्ज है बिन्नियात जमा के बजाय बिन्निया मुफरत का जिसे कहते हैं आया है, यानी सिंगुलर प्लूरल जो बोलते हैं ना, प्लूरल के बजाय सिंगुलर लफ्ज आया है। माने में तब्दीली नहीं आती उसकी वजह से, उसकी वजह से माने में कोई तब्दीली नहीं आती है, मतलब वही निकलता है। सवाल यह कि नीयत किसको कहते हैं? अब यहां जो है जो दूसरा नुक्ता होगा इस हदीस के अंदर, नीयत, नीयत किसको कहते हैं? अरबी में नीयत जो है
दिल के इरादे को कहते हैं, मुख्तसर लफ्ज दिल का इरादा। दिल में आदमी किसी काम का इरादा करता है तो इसको जो है नियत कहते हैं। यहां एक मसले की वजाहत कर दूं पहले आपको, नियत दिल के इरादे को कहते हैं, इस पर सारे उलमा के दरमियान इत्तेफाक है। नियत दिल के इरादे को कहते हैं, इस पर सारे उलमा का इत्तेफाक है, लेकिन आमाले शरईया में, ये लोग इसी अरबी जबान की बात हुई, आमाले शरईया में जो नियत मतलूब है, जैसे आप नमाज पढ़ने जा रहे हैं तो नमाज के लिए नियत जरूरी है, अभी हम समझ के आ रहे हैं, या जो है कोई और काम करने जा रहे हैं नेक काम कोई भी, तो उसके लिए जो नियत करनी है, क्या इसके लिए अल्फाज अदा जबान से अदा करना जरूरी है या दिल का इरादा काफी है, यह एक दूसरा मसला है। यह फर्क आप पहले समझ ले, मैं जो समझाना चाह रहा हूं, इस पर सबके पास इत्तेफाक है कि नियत जो लफ्ज है वर्ड है, इसका माना दिल का इरादा है। दिल में आदमी जो इरादा करता है, जिस चीज का इरादा करता है इसको नियत कहते हैं। ये सब उलमा इसको मानते हैं, किसी किसी ने नहीं कहा कि जब तक आदमी जबान से ना कहे। जी हाँ, कोई सपोर्ट कर ले तो अच्छा रहेगा, इंटेंशन, कोई साथ में बैठ जाए जो अंग्रेजी में उनकी जो मदद कर सके, जो अंग्रेजी समझते हैं, जरा सा सपोर्ट कर लें जरा सा। जी हाँ, मैं बता रहा था आपको कि नियत जो जो चीज है, इसे अरबी जबान में दिल के इरादे को कहते हैं। ये उलमा सबके पास है, किसी ने ये नहीं कहा कि नियत उसी वक्त कहेंगे जब जबान से भी आदमी अदा करेगा तभी नियत कहेंगे, वरना अरबी में इसे नियत नहीं बोलते, ये किसी के पास नहीं। इस पर सब उलमा का इत्तेफाक है कि नियत का माना अगर देखें तो नियत के माने दिल के इरादे के। अब मसला ये दूसरा है कि आमाले शरईया में नमाज रोजा वगैरह जकात हज वगैरह, इसमें जो नियत मतलूब है, अमाले शरई के अंदर जो नियत मतलूब है, क्या उसके लिए जबान से अदायगी भी जरूरी है, तलफ्फुज़ उसी को, इसीलिए अरबी जबान में कहते हैं अन्निया नहीं कहते, अ तलफ्फुज़ बिन्निया, इस नियत को जबान से अदा करना, अल्फाज में अदा करना जरूरी है क्या? इसमें बाज़ उलमा ने इख्तिलाफ किया है। इख्तिलाफ इस नुक्ते पे किया कि ये जो नियत है उस नियत को जबान से अदा करना जरूरी है क्या, इस पर इत्तेफाक करने के बाद कि नियत दिल का इरादा है, इख्तिलाफ इस नुक्ते पर किया कि क्या इसको जबान से अदा करना जरूरी है, इसमें इख्तिलाफ हुआ। तो गया मसला नियत के मसले में इख्तिलाफ नहीं, नियत को जबान से अदा करना जरूरी है क्या, इस मसले में इख्तिलाफ है। तो सबसे पहली बात यह बता दूं कि सबूत जो मिलता है अल्फाज का, अल्फाज का जो सबूत मिलता है वो हज के मसले में मिलता है, हज उमरे के सिलसिले में, अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उमरा, अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उमरतन, ये जो है सबूत मिलता है जिसमें अल्फाज आए हैं। ये जो अब अल्फाज आए हैं इससे हटकर किसी भी और इबादत में, जैसे वजू है, नमाज है, इस किस्म की जो इबादतें हैं, इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्फाज अल्फाज अदा करने का कहीं सबूत नहीं मिलता है, कहीं सबूत नहीं मिलता है। इसीलिए इस मसले में उलमा के दरमियान इख्तिलाफ हुआ। बाज़ उलमा ने यह कहा कि नियत को जबान से अदा करना चाहिए, नियत को जबान से अदा करना चाहिए, बाज़ उलमा की राय, अत्तलफ़ुज़ बिन्निया कहते हैं। लेकिन इस मसले में राजह जो मसला है जिस पर मुहक्किक उलमा है और दलील जिनके साथ है, सबसे बड़ी बात जिसे कहते हैं, इसलिए कि हमारा उसूल यही कि जिस मसले में इख्तिलाफ हो, फरुद्दुहु इलल्लाहि वर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाओ, इसलिए कि अल्लाह ने आखिर में कहा ज़ालिका खैरुन व अहसनु तअवीला, यह बेहतर है और अच्छे अंजाम तक ले जाने वाली बात है। तो दलाइल की रोशनी में अगर हम देखते हैं तो ये बात समय मालूम होती है कि जबान से नियत करने का सबूत शरीयत के अंदर नहीं मिलता है, शरीयत के अंदर नहीं मिलता है, बल्कि नियत दिल का इरादा है, दिल से नियत करनी चाहिए।
इस सिलसिले में हाफिज इब्न रजब हंबली रहमतुल्लाह अलैह ने जामिउल उलूम वल हिकम इनकी अपनी किताब है, इसमें उन्होंने तफसीली बहस की है। हाफिज इब्न हजर ने फतहुल बारी में भी जिक्र किया है, बड़ी वजाहत के साथ इस मसले को बयान किया है कि नीयत जिसे कहते हैं वो दिल का इरादा है, इससे आगे अल्लाह के रसूल ने जब नहीं बताया है तो हम भी उससे आगे नहीं करेंगे। दिल का इरादा हम दिल से इरादा करेंगे, ये मसला जो है यही राज है। यहां तक कि हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से एक असर जो है मनकूल है, वो आपको मैं सुना देता हूं ताकि हज के मसले में भी हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, जिसमें मैंने कहा हज के मसले में लफ्ज आया है, तो उसकी वजाहत करते हुए उलमा ने कहा कि ये नीयत नहीं है, ये नीयत नहीं है। जो हज के अंदर भी अल्फाज हैं अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उमरा या अल्लाहुम्मा लब्बैक उमरा या अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन जो अल्फाज हैं, ये नीयत नहीं है। नीयत तो दिल का इरादा ही है, लेकिन जिस तरह किसी काम के अंजाम देने के लिए कुछ इबादत के अंदर कुछ हरकत होती हैं हाथ पैर के और कुछ जबान से कलिमात होते हैं, जैसे नमाज शुरू करना हो तो आप इकामत कहते हैं, फिर उसके बाद जो अल्लाह अकबर तकबीर तहरीमा कहते हैं, ये सारी चीजें। तो इब्न रजब हंबली रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले की तहकीक करते हुए बात बयान की कि जिन लोगों ने यह कहा कि हज के अंदर जबानी नीयत है, उन लोगों की बात जो दुरुस्त नहीं है। नीयत तो हज में भी दिल ही की है, नीयत जो होती है वो दिल ही से होती है, लेकिन ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम बांधने का तरीका बताया है कि जबान से आप ये अल्फाज अदा करें, यह नीयत नहीं, नीयत तो दिल का इरादा ही है। ये जो है इब्न रजब हंबली रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया, और उसके बाद कहते हैं कि मेरी इस बात की ताईद हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से एक अथर मनकूल है, उससे भी ताईद होती है। इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं, इन्होंने हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक आदमी को सुना कि वो जो खूब जोर से कह रहा था अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन अल्लाहुम्मा लब्बैक उमरतन, वही बात जोर से कह रहा था, तो हजरत इब्न उमर ने उसे मुखातब करके कहा कि अतुरीद अन तुअलिमन नास, क्या तुम लोगों को बताना चाह रहे हो तुम हज कर रहे हो कि उमरा कर रहे हो? ये तो जो मतलब एक जैसे तुम एहराम पहनते हो, जैसे तुम नमाज में जो अजगार पढ़ते हो उस किस्म का एक जिक्र है, तुम इतने जोर से बोल के क्या लोगों को सुनाना चाहते हो? हालांकि अगर शरई तौर पर मतलूब होता जबान से और बुलंद आवाज से नीयत करना, ऐसा जो है नीयत के तरीके पर नीयत के बाब से होता तो इब्न उमर इस पे नकीर नहीं करते। तो खैर इब्न रजब हंबली रहमतुल्लाह अलैह ने ये जो है मतलब मसला छेड़ा। तो बात जिस मसले की तरफ हम आए वो जो है ये थी कि नीयत किसको कहते हैं, और थोड़ी सी वजाहत से ये बात समझ में आई कि नीयत जिसे कहते हैं वो दिल का इरादा है, और मुहक्किक उलमा की नजर में दलाइल की रोशनी में जो बात सही करार पाती है वो यही कि नीयत दिल ही से की जाती है, जबान का इसमें कोई अमल दखल नहीं है, जबान का अमल दखल इसमें कुछ भी नहीं है। और अगर फर्ज कर लें, कुछ बाज़ औक़ात लोग सोचने के अलग अलग अंदाज होते हैं ना, कुछ लोग कहते हैं कि जब हज में सबूत है, जब हज में सबूत है जबान से नीयत करने का तो दूसरे में भी कर सकते हैं। तो उसकी वजाहत के लिए मैंने कहा कि इब्न रजब हंबली ने यह बात बयान की कि यह नीयत नहीं है ये, लेकिन फर्ज कर लें कि नीयत है भी थोड़ी देर के लिए, जैसे आप कहते हैं फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट तस्लीम करने के लिए, बस फर्ज कर लें कि हाँ ये जो है मतलब ये नीयत ही है। तो आपको मालूम है कि इबादत जो होती है उसमें वो तौकीफी होती है, जिसमें जितनी बात आई है उतनी करनी। अगर हज में जबानी नीयत का जिक्र आया है तो हज में जबानी करें, नमाज में नहीं आया है तो आप नमाज में ना करें, जहां जितनी बात बताई गई वहां उतनी करें, उससे आगे ना बढ़ें। हज में अगर आई हो तो आप हज में ना छोड़ें, और नमाज में नहीं आई है तो आप वहां मत लाएं। तो इस चीज को जो है जरा अच्छी तरीके से समझना कि नीयत जो होती है ये दिल का इरादा है, दिल से होती है और दिल ही पे ये मामला खत्म होता है। समझ में आई ना इंशाल्लाह ये बात, नीयत की जो बात थी बुनियादी। जी हाँ, इसके बाद नीयत से मुताल्लिक कुछ मुतफर्रिक मसाइल, इन्नमल आमालु बिन्नियात, ये जुमला हमने सुना और उसका सीधा मतलब समझ लिया। तो अब यह नीयत से मुताल्लिक मुतफर्रिक मसाइल, नीयत जब हम कहते हैं तो इसके दो पहलू होते हैं, नीयत का एक मफहूम है जो फुकाहा के पास है, फुकाहा फकीह, फुकाहा जो है जिससे बहस करते हैं कि अमल
की सेहत के लिए नीयत का होना जरूरी, बगैर नीयत के अगर कोई शरई अमल करे तो अमल काबिल कबूल नहीं होगा, ये फुकहा की बहस होती है। और एक चीज होती है जिसे अकीदा, अकीदा या फिर जो है मतलब सुलूक की दुनिया का मसला कहिए, जिसे इखलास की बात, इखलास, ये दोनों अलग अलग बाब है, ये दो अलग अलग बात है। एक है नीयत जो अमल के सही होने या नहीं होने से ताल्लुक रखती है, और एक नीयत है जिसका ताल्लुक है अमल के कबूल होने ना होने से। नीयत के दो पहलू जो मैंने अभी पहले बताए थे वही दो बातें, इन दो को अलग अलग करके हम समझेंगे। एक है अमल के सही होने ना होने के लिए नीयत का पा होना, और दूसरा है वो अमल अल्लाह ताला के पास मकबूल होने नहीं होने के लिए नीयत होना, वो अमल सही होने नहीं होने के लिए नीयत होना। इनमें से जो पहली बात है, इन दोनों में से जो पहली बात है कि अमल के सही होने नहीं होने के लिए नीयत होना, इस मसले को अच्छी तरह से समझने की जरूरत है। सबसे पहली बात आप ये देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो अहकाम दिए, अल्लाह तआला ने हमको जो अहकाम हुक्म दिए अल्लाह तबारक व तआला ने, इन अहकाम का अगर हम जायजा लेकर देखते हैं तो ये हुक्म या तो इबादात में से होगा या मुआमलात में से होगा। एक है इबादात, दूसरे मुआमलात, जिसे शरई अमल कहते हैं, अल्लाह ताला ने जिसका हुक्म दिया है। हुक्म जो है या तो इबादत से मुताल्लिक होगा या फिर मुआमलात से मुताल्लिक होगा, जो इबादत नहीं। इबादत किसको कहते हैं? इबादत बंदे और रब के दरमियान के ताल्लुक को, यानी वो काम जो बंदा अल्लाह ताला के लिए करता है और जिसका ताल्लुक बंदे और रब से, किसी और से कुछ नहीं, ये दोनों के दरमियान का और किसी से कुछ ताल्लुक नहीं इसका, ये इबादत है। और दूसरी चीज है मुआमलात, मुआमलात, मुआमलात जिसे कहते हैं, ये लोगों के साथ, अपने नफ्स के साथ या लोगों के साथ जो भी होती है, ये मुआमलात के कबील से। अल्लाह ताला के अहकाम जो है, अल्लाह ताला के अहकाम वो दो किस्म के हो सकते हैं, या तो जो है अल्लाह तबारक व ताला ने जो है मतलब करने का जो हुक्म दिया है, जैसे इबादत मैंने कही या मामलात, इसमें अल्लाह ताला ने जो मतलब करने का हुक्म दिया हो, या फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इसको जो है मतलब इससे रुकने का हुक्म दिया हो। इसलिए कि किसी काम के करने का हुक्म देना, उसके खिलाफ जो चीज है उससे रोकना है, और किसी चीज से रोका जाता है तो उसकी जिद जो होती है उसके करने का हुक्म होता है। तो इसे हम दो तरीके से कर लेंगे कि या तो अल्लाह ताला ने अल्लाह के जो अहकाम है, या तो अवामिर कुछ करने के लिए कहा गया है, या कुछ जो है मतलब ऐसी चीजें जिससे रुकने का हुक्म दिया गया है। जहां तक पहली बात है इबादत, इबादत में यह कायदा याद रखिए कि बगैर नीयत के अमल कबूल ही नहीं होता, सही नहीं होता अमल, बगैर नीयत के अमल सही होता ही नहीं है, ये इबादत के लिए लाजिमी शर्त है। बगैर नीयत के अमल होता ही नहीं, कबूल होना नहीं बोल रहा, अमल हुआ ही नहीं। जैसे आपने मैंने मिसाल दी, आए आकर आपने नमाज का जो तरीका है, बिल्कुल नमाज, नमाज का जो तरीका है उसी तरीके से उठ बैठ के सब कुछ की, लेकिन आपकी कोई नीयत ही नहीं थी। वो इबादत अल्लाह, मैं दिल में जो इरादा होता है कि मैं जा रहा हूं अल्लाह ताला के लिए नमाज पढ़ रहा हूं, ये जो दिल में इरादा होता है वो नहीं, बस आए उठे बैठे चले गए, तो इसको जो है हम कहेंगे ये एक्सरसाइज है, ये नमाज नहीं है। इसलिए क्या शरई अमल के लिए नीयत का होना जरूरी है, उसके बगैर नहीं हो सकते। ये इबादत की बात मैंने दो टूक, फिर इसमें जो है फुकहा के दरमियान बड़ी तफसील है, बड़ा इख्तिलाफ है, मैं आपको बहुत ज्यादा तफसील में नहीं ले जाना चाहता, इसलिए कि बहुत ज्यादा तफसीलात भी जो है बाज़ौकात बात को जो है गड़बड़ कर देती। फुकहा के पास इसमें इख्तिलाफ है कि नीयत जो है हर नमाज के लिए बिलतहदीद उसी नमाज के लफ्ज़ के साथ करना जरूरी है कि नहीं है। फिर उसके साथ नमाज के साथ साथ ज़कात का मसला है, ज़कात भी जो है मतलब एक इबादत है, तो क्या नमाज की तरह ज़कात में भी नीयत फर्ज है कि नहीं है? फिर उसके बाद वाजिब की जो नीयत है उसमें वाजिब है, मुस्तहब के अंदर नीयत है, ये बारीकियां इतनी हैं कि वो अब आपके सामने जिक्र करेंगे तो बात बहुत फैल जाएगी, इसलिए मैं उन सब चीजों को एक तरफ छोड़ के सिर्फ बुनियादी एक मसला आपको बता रहा हूं कि इबादत, इबादत के अंदर ये उसूल याद रखिए कि बगैर नीयत के अल्लाह तबारक व तआला के पास जो है आपको सवाब, ये अमल जो है नहीं मिलेगा, अल्लाह अमल होगा ही नहीं, आपने शरई अमल किया ही नहीं, नीयत जरूरी है। अब वो लोग
जो आते हैं मिसाल के तौर पे दोस्तों के साथ आया और आकर जो मस्जिद में दाखिल हुए, इमाम साहब के साथ उठे बैठे निकल भी गए, उनको एहसास ही नहीं कि उन्होंने क्या किया। कभी ऐसा होता है, चाहे इंतहा दर्जे की परेशानी की वजह से या किसी इसकी वजह से, उनको एहसास ही नहीं कि क्या हो रहा है, तो यूं समझिए कि उनका अमल ही नहीं हुआ, इसलिए कि नीयत ही नहीं है उनके पास से। तो इबादत के लिए नीयत का होना यह जरूरी है। अगर अवामिर अहकाम इबादत के कबील से हो तो नीयत का होना जरूरी है। और अगर मामलात की दुनिया में, जैसे मैंने कहा कि कुछ करने का हुक्म दिया जाता है और कुछ चीजों से रुकने का हुक्म दिया जाता है, आदमी अगर करने के जो काम है उसमें अगर नीयत करता है तो उसे सवाब मिलेगा, नीयत के साथ अमल करता है तो अमल सही होगा और उस पर आदमी को सवाब मिलेगा। लेकिन अगर बचने की चीजें, जैसे हराम चीजें जिनसे बचने का हुक्म दिया गया, इनसे अगर बचता है तो क्या आदमी को सवाब मिलेगा कि नहीं मिलेगा? जैसे मिसाल के तौर पे अल्लाह का फजलो करम है, तकरीबन हम सब जो है शराब नहीं पीते, कत्ल नहीं करते या दूसरे बड़े गुनाह, जो बड़े बड़े गुनाह सूद है, फुला है, जिना है, अल्लाह रहम फरमाए सब पे, तो ये बड़े गुनाह इन सबसे सब बचे हुए हैं, बिलुमूम जो है बचे हुए हैं, तो क्या इस बचने पर हमको सवाब मिलेगा? समझ रहे हैं आप? इस बचने पर सवाब मिलेगा। करने का जो मसला वो तो वाज़े में बता दिया आपको कि मामलात हो या इबादत, इसमें यह चीज रहेगी कि आदमी नीयत के साथ करेगा तभी सवाब, वरना अमल नहीं, वो अमल ही नहीं शरीयत की नजर में, खत्म हो गई बात। लेकिन जो बचने का मसला है, गुनाह जिसे कहते हैं, क्या इस पर आदमी को सवाब मिलेगा? तो इसमें जरा सा बारीक नुकता है। अगर आदमी ऐसे ही बच जाता है, जैसे मिसाल कभी शराब खाने को गया नहीं, कभी शराब उसे आई नहीं सामने, कभी उसके दिल में शराब पीने का इरादा हुआ नहीं, उसने शराब पी नहीं, तो कह रहे हैं इस पर जो है मतलब कोई उसे अजाब भी नहीं है और कोई सवाब भी नहीं है, उसे कोई सवाब भी नहीं है, कोई अजाब भी नहीं है, बच गया, बस अल्लाह ताला ने बचा लिया, वो बच गया, इस पर उसे कोई सवाब नहीं। लेकिन कोई आदमी ऐसा है, कोई आदमी ऐसा है कि वो जो है ये काम नीयत के साथ करता है, नीयत के साथ बचता है कि नहीं ये काम गलत है, मुझे बचना चाहिए, इसलिए बचता है, अल्लाह ताला के पास उसे मौका नहीं मिलता। जैसे आदमी हमेशा याद रखता है कि जैसे भी जब भी सुना मिसाल के तौर पे आयतों से गुजर हुआ, जिना पर, कत्ल पर, चोरी के, या जो है सूद वगैरह के मसले पे, तो दिल में अज़्म करता, इरादा करता है कि नहीं ये अल्लाह ताला का हराम करदा काम है, मैं इससे बचूंगा। ये जो इरादा है, अज़्म है आदमी का, ये क्या करता है, आदमी के इस बचने को जो सवाब का काम बना देता है। इस फर्क को जरा अच्छी तरह समझिए। ऐसे ही बच गया तो बच गया, उस पर सवाब भी नहीं, अजाब भी नहीं इंसान को। लेकिन अगर एक आदमी है जो बाकायदा शऊरी तौर पर, जिसे कहते हैं एहसास के साथ, शऊरी तौर पर आदमी क्या करता है, उससे अपने आप को बचाता है, कहता है कि नहीं मुझे बचना है इससे, अज़्म करता है अपने दिल के अंदर, इरादा करता है, इस नीयत पर उस आदमी को सवाब मिलेगा। इससे मिलती जुलती एक शक्ल बताकर आपको जो इसके दलील देता हूं, कहां यह मसला जो शरीयत में आया है यह आप बताता हूं। शरीयत में जो काम करने का हुक्म दिया गया है, वो जो है वो इंसान जो काम करता है, या तो वो शरई काम होगा या मुबाह काम होगा। शरई काम जो करने का शरीयत में हुक्म आया है, मुबाह काम जिसके ना तो करने का हुक्म दिया गया है और ना करने का, ना करने से मना किया गया। आम काम जैसे खाना पीना, गुफ्तगू करना, आपस में एक दूसरे के साथ जो है मतलब मामलात करना, ये सारी चीजें शरीयत में उसूल ये है कि अगर आदमी शरई काम करता है तो सवाब मिलता है, मुबाह काम करता है तो ना उस पर सवाब है ना अजाब है। यही उसूल है, यही उसूल है, आप लोगों को मालूम होगा शायद पहले से उसूल, कि मुबाह काम जो होता है इस पर आदमी को सवाब भी नहीं, अजाब भी नहीं। अहकाम की किस्म मालूम है, पहले आपको यह पूछ लूं तो बेहतर रहेगा। हुक्म जो होते हैं, पांच होते हैं, आपको मालूम है क्या क्या होते हैं? हराम। कोई भी काम, इंसान की जिंदगी की कोई भी एक्टिविटी, कोई भी काम जो है पांच हालतों से खाली नहीं हो सकती। या तो उस काम के करने का करना वाजिब होगा, वो एक्टिविटी जो मतलब वाजिब होगी, यानी अल्लाह ताला ने कहा है करना ही है, नहीं करने पर अल्लाह ताला सजा देंगे, गुनाह होगा। या दूसरी सूरत हो सकती है कि वो मुस्तहब हो, अगर करे तो सवाब है, नहीं करे तो उसे गुनाह नहीं, ये दूसरी सूरत है। इसके बिल्कुल अपोजिट, इसके बिल्कुल उल्टे अक्स, ऐसा काम हो सकता है कि जिसका करना हराम है, अल्लाह ने मना किया है, अगर कोई करता है तो उस पर अल्लाह ताला की तरफ से जो सजा मुतय्यन है,
हराम है ये जो है मतलब हराम, ये बिल्कुल वाजिब के अपोजिट है। वाजिब करना जरूरी है छोड़ने पे आजाब है, हराम जो है बचना जरूरी है करने पर आजाब है। और चौथी जो सूरत है वो मकरूह की है। मकरूह क्या है कि ना करना बेहतर है लेकिन अगर कोई कर लेता है तो उस पर अजाब नहीं है। जैसे मुस्तहब है करना बेहतर है करे तो सवाब है, लेकिन अगर कोई नहीं करता है तो उसे कुछ भी नहीं है, इनाम नहीं है। वैसे मकरूह ना करना बेहतर है, कर लेने वाले को जो है कोई इंशाल्लाह गुनाह नहीं है। इन चार के दरमियान ये किस्म आती है, इसको मुबाह कहते हैं कि ना तो उसके करने पे सवाब है ना छोड़ने पे सवाब है, ना करने पे अजाब है ना छोड़ने पे अजाब है, उस पर कोई हुक्म ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, मुबाह काम जो होता है ये मुबाह काम आदमी को जो है इस पर आदमी को सवाब या अजाब नहीं मिलता। लेकिन अगर मुबाह काम आदमी अल्लाह तबारक व तआला की रजा और खुशनूदी की खातिर करता है तो फिर नीयत की वजह से यह काम जो सवाब का काम बन जाता है। कैसे, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह हश्र के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया, ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम इल्ला मन अमर बिसदकतिन औ मारूफिन औ इस्लाहिन बैनन नास वमन यफअल ذلک ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما। अल्लाह ताला ने कहा सरगोशी का मसला है। सरगोशी कहते हैं कान में आहिस्ता से कोई बात दूसरे को कह देना, आप ऐसे आहिस्ता से कहें कि आप अतराफ अपना बैठे हुए लोगों को सुनाई नहीं दें। शरीयत का एक मसला उस इसके अंदर जो है बयान किया गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते, अल्लाह के रसूल बैठे हुए किसी के साथ आकर कान में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें करते या लोग आपस में सरगोशी करते, तो इसके कुछ आदाब शरीयत ने सिखाए कि कब कैसे जो क्या करना चाहिए। तफसील सुनाई, वो अगर आप चाहें तो सूरह हश्र के अंदर देख ले आप तफसील उसकी। लेकिन यहां जो मसला इस आयत में बयान किया गया, कहा गया कि जो लोग सरगोशी करते हैं इनकी सरगोशी में कोई खैर नहीं, कोई खैर नहीं, इल्ला मन अमर बि सदका, सिवाय उस सरगोशी के जिसमें आदमी सदका का हुक्म दे औ मारूफ या किसी नेकी का हुक्म दे औ इस्लाहिम बैनन नास या लोगों के दरमियान इस्लाह की बात करे, लोगों के दरमियान सुलह सफाई करवाने की बात करे, इस किस्म की अगर सरगोशी करता है तो इसमें खैर है। सरगोशी बताया ना कि आप जो है कोई बात, हाँ मैं बोला ना जरा सपोर्ट कर ले आप लोग। मैं सरगोशी, देखिए मैं आपको शक्ल बता दे रहा हूं, आप उसको नाम जो चाहे दे लें। मैंने कहा ना जैसे जो है आप लोग बैठे हुए हैं, मुझे करना क्या है, मुझे आके भाई से जो मतलब कोई बात कहनी है तो मैं क्या करता हूँ, आता हूँ चुपके से उनके कान में बोलता हूँ। मकसद मेरा क्या होता है, मेरी ये बात मेरे और उनके दरमियान में रहे, किसी और को ना सुनाई दे, समझ गए ना इसको। ये बस इतनी बात है, इसको सरगोशी कहते हैं। अरबी में फारसी है ये, सर के माने सर है, गोश के माने कान है। सरगोशी का मतलब ये कि सर आप जो है किसी के कान के पास ले जाकर कोई बात बताएं, समझ रहे ना, इसको सरगोशी कहते हैं, इसे सरगोशी कहते हैं। इसका तरीका बताया गया, तो मसला यह बताया गया कि लोग जो सरगोशी करते हैं इस सरगोशी में कोई खैर नहीं। हां अगर ऐसी कोई बात हो जिसमें सदके की बात है या नेकी की बात है या जो है इस्लाह लोगों के दरमियान करने की बात हो तो इसके अंदर खैर है। लेकिन तीसरी बात अल्लाह ने कही, वमन यफअल ذلك ابتغاء مرضات الله, ये काम अगर कोई आदमी अल्लाह की रजामंदी की खातिर करता है, फसौफ नुअतीहि अजरन अज़ीमा, तो ऐसे आदमी को हम सवाब देंगे। बताना यह है आयत के अंदर कि यहां जो है सरगोशी का जो मामला, ये इंसान के आपस की कानाफूसी, आमतौर पर कानाफूसी जो होती है इसमें कोई खैर नहीं होता, इसलिए कि आदमी जो है खैर की बात हो तो किसी से छुपाना नहीं चाहता। अक्सर जो है सरगोशी के जो काम होते हैं, हमेशा नहीं लेकिन अक्सर होता है, वो शर के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो कहा, ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम, इनकी सरगोशियों में से बहुत सी सरगोशियों में कोई खैर नहीं होता, शर होता है उसके अंदर, लेकिन कुछ सरगोशियां होती हैं जिसके अंदर खैर होता है। तो इनके आपस की गुफ्तगू में से बास सरगोशियों में खैर होता है, जैसे मिसाल अल्लाह ने दी सदके के मुतालिक गुफ्तगू कर रहे हैं, फुला कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। तो जो आदमी ये काम करता है तो ये अपनी जगह एक सिर्फ गुफ्तगू है, इस पर सवाब भी नहीं है अजाब भी नहीं है आदमी को। लेकिन वमन यफअल ذلك ابتغاء مرضات الله, जो आदमी ये काम जो अल्लाह की रजामंदी की नीयत से करता है उसे अल्लाह तबारक व तआला अजर देंगे।
آیت سے جو استدلال ہمارے اپنے موضوع سے متعلق ہے وہ یہ کہ مباح کام آدمی اگر نیت کے ساتھ کرتا ہے, صحیح نیت شریعت کے اندر جو مطلوب ہے اس نیت سے اگر کرتا ہے تو مباح کام ثواب کا کام بن سکتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ گناہ کا کام آدمی جو ہے مطلب نیت کر کے بچتا ہے امکان ہونے کے بعد یا ارادہ کرنے کے بعد بچتا ہے تب پھر اسے ثواب ملے گا, ایسے ہی بچ گیا تو اس پر کوئی اسے ثواب نہیں ملے گا, یہ ویسی ہی ایک بات ہے. تو مسئلہ یہ سمجھ میں آیا, یہ جو نقطہ ہم سمجھ رہے تھے کہ اعمال جسے کہتے ہیں اگر شرعی عمل ہے اللہ تعالیٰ کے پاس مطلوب عمل ہے تو اس کے لیے نیت ضروری ہے, بغیر نیت کے عمل ہوگا ہی نہیں, بغیر نیت کے وہ عمل ہی نہیں ہوگا. لیکن اگر وہ حکم جو ہے نواہی منہیات منع کردہ چیز گناہ کی قبیل سے ہے تو کہا اس میں ذرا تفصیل یہ ہوگی کہ ایسے ہی بچ گیا, اب دنیا میں ہزاروں گناہ ہیں, ہو سکتا ہے ہم میں سے جو اکثر لوگ جو اللہ محفوظ رکھے کہ مثال کے طور پہ 1000 گناہ ہیں تو 500 گناہ میں مبتلا ہوگا, 500 اس کی طاقت میں نہیں ہے اس کی پہنچ میں نہیں اس لیے بچ رہا ہے, تو کیا اس پہ اسے ثواب ملے گا؟ پھر اس پہ کوئی ثواب نہیں ہے, اسے اس پر اس کو کوئی ثواب نہیں. لیکن وہی آدمی جو ہے نیت کرتا ہے باقاعدہ عزم ہے بچتا ہے اور موقع جب بھی ملتا ہے بچتا بھی ہے, جیسے مثال آدمی کو جو امکان ہے نظر غیر محرم پہ نظر ڈالنے کی, مرد ہو یا عورت ہو ایک دوسرے پہ نظر ڈالنے کا امکان ہے, آدمی ارادہ کر کے نیت کرتا ہے نیت کر کے بچتا ہے تو پھر اس کا بچنا جو ہے یہ ہو گیا. اب ایک آدمی ہم یہاں بیٹھا ہوا ہے, کوئی آدمی یہاں سے دیکھنا چاہتا ہے کسی کو دیکھ نہیں سکتا ہے, اب یہاں بچا ہوا ہے تو یہ کوئی ثواب کا کام نہیں ہے. تو یہ جو نازک مسئلہ ہے اور اس کا اثر ہماری عملی زندگی پہ بہت ہوتا ہے. دیکھیں بہت سے اعمال ایسے ہوتے ہیں کہ ذرا سی نیت اگر آ جائے تو ہمارے اعمال جو ہے بہت سے نیکیوں میں شمار ہو سکتے ہیں. مباح کام بہت سے جو ہم ایسے ہی کرتے ہیں وہ جو ہے نیت کی وجہ سے جو ہے نیکی کے درجے میں آ سکتے ہیں. یہ بڑا اہم مسئلہ. اس مسئلے کے بعد نیت کے باب میں ایک اور مسئلہ بتا دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شریعت کے اندر ایک بڑا اہم قاعدہ بیان کیا, نیکی اور برائی دونوں کے اندر نیت کے اثر. ابھی ہم نے جو بات کی نیت کے اثر کی بات کر رہے تھے تو نیت کے اثر سے متعلق ایک بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی. صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, الفاظ کے بجائے میں الفاظ بھی ہیں لیکن آپ کو صرف مطلب سنا دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یعنی حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ میرا بندہ جب کسی برائی کا ارادہ کرتا ہے تو وہ برائی نہیں لکھی جاتی جب تک کہ اس کا عمل نہیں کر لیتا. عمل کر لیتا ہے تب ایک برائی لکھی جاتی ہے. میرا بندہ جب برائی کا ارادہ کرتا ہے تو ارادہ ہونے کے باوجود برائی نہیں لکھی جاتی, لیکن جب آدمی ارادے کے بعد برائی کر لیتا ہے تو ایک برائی لکھی جاتی, جو برائی اس نے کی وہ ایک برائی لکھ لی جاتی ہے. اور اس کے برخلاف بندہ اگر نیکی کرتا ہے نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اکتبو لہ حسنہ, ارادہ نیکی کا کرنے کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک نیکی لکھ دو, اور پھر اس کے بعد عمل نیکی کر بھی لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اسے 10 نیکیاں لکھو اور 10 سے لے کر 700 گنا تک لکھو. یعنی ایک نیکی جو تھی اسے 10 لکھو کم از کم, اور 10 سے لے کر 700 گنا تک وہ نیکی لکھو. نیکی 700 گناہ کا مطلب گناہ نہیں ہے, گناہ کے معنی ملٹیپل جسے کہتے ہیں, 700 گناہ بڑھا کر جو ہے اس کو لکھو. یہ جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں, ہو بہو حدیث کے الفاظ ہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ میرا بندہ جب کسی برائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے جو نہیں لکھا جاتا یہاں تک کہ برائی کر لے, جب برائی کر لیتا ہے تو یہ گناہ لکھا جاتا ہے, اور جب نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو ارادے کے ساتھ ایک نیکی لکھی جاتی ہے, اور جب عمل کر لیتا ہے تو عمل کرنے پہ 10 یا 10 سے لے کر 700 تک نیکیاں اس کے حق میں لکھ دی جاتی ہیں. اس حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں اور معلوم ہوئی, کچھ باتیں نیت کا اثر ہماری زندگی پہ کہاں کہاں ہو سکتا ہے اس کا پتہ چلا.
سب سے پہلے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا پتہ چلتا ہے کہ بندہ اگر برائی کا ارادہ کرتا ہے تو ارادے پر اس کی اللہ تعالیٰ جو پکڑ نہیں کرتے, ارادے پر اس کی پکڑ نہیں کرتے. ابھی ارادہ ہے, کیا نہیں ہے کام, دل میں خیال آیا ہے اس کے لیکن کیا نہیں ہے اس نے, تو اس پر پکڑ نہیں ہے. لیکن اس کے مقابلے میں نیکی اگر صرف کر لیتا ہے, نیکی کا ارادہ کر لیتا ہے تو اس پر ثواب لکھ دیا جاتا ہے. سلف میں سے کسی نے اس حدیث کو پڑھنے کے بعد ایک جملہ کہا تھا, اس حدیث کو پڑھنے کے بعد ایک جملہ کہا کہ افسوس ہے واقعی, اس سے زیادہ محروم انسان کون ہوگا کہ جو اس حدیث کے پڑھنے کے باوجود قیامت کے دن اس حال میں آئے کہ اس کی برائیاں اس کی نیکیوں سے زیادہ ہوں. یعنی اس سے زیادہ بدقسمت انسان کون ہو سکتا ہے کہ جس کے پاس اصول یہ دیا جا رہا ہے کہ برائی جب تک کرتا نہیں تب تک نہیں لکھی جاتی, اور نیکی کا صرف ارادہ کرے تو نیکی لکھ لی جاتی ہے, اور اگر کر لے تو دس سے لے کے 700 گنا تک ثواب مل سکتا ہے. اتنے واضح اصول کے باوجود جو ہے قیامت کے دن اس سے زیادہ محروم بدقسمت کون ہوگا جو اس حال میں آئے کہ اس کی برائیاں اس کی نیکیوں سے زیادہ. اور یقیناً ہے نا بات, سمجھنے کی ہے نا بات, کہ نیکی کا ارادہ کریں تو نیکی لکھ دی جاتی ہے, برائی کرنے تک نہیں لکھی جاتی, لیکن پھر بھی اگر ہماری برائیاں ہماری نیکیوں سے زیادہ ہوں تو پھر اس کا مطلب ہم سے زیادہ بدقسمت کوئی انسان نہیں ہو سکتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے, اور وہی ہمارے لیے بہت بڑا سبق بھی ہے. سلف کے اس قول کو ذکر کرنے کا مقصد جو ہے وہ سبق ہے کہ نیت جو ہے اس کا انسانی زندگی پہ اثر کتنا ہے, اور کوئی انسان اتنی اہم چیز کو جاننے کے بعد اگر پھر بھی نیکیوں میں اضافہ نہ کرے, خیر کا ارادہ اس کی زندگی میں نہ آئے اور نیکیوں میں اضافہ نہ کرے, تو اس سے زیادہ محروم کوئی نہیں ہو سکتا. تو یہاں یہ مسئلہ معلوم. دوسرا مسئلہ یہ کہ نیکی کے مقابلے میں, برائی کے مقابلے میں نیکی کی جو فضیلت ہے, نیکی اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم اور اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو بندوں کے ساتھ اس کی شفقت ہے, اور اللہ تعالیٰ کا کرم جو بندوں پر ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے. دوسری یہ چیز معلوم ہوتی ہے کہ نیکی کے سلسلے میں آدمی کو جو ہے مطلب ہمیشہ خیر کا ارادہ رکھنا چاہیے ہمیشہ. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ لوگ جو ہے یہ سوچ کر خاموش رہ جاتے ہیں کہ ہماری استطاعت میں نہیں ہے. آپ نیت رکھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہو سکتا ہے آپ کی نیت کے نتیجے میں آپ کو توفیق دیں. اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک عمل کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جو دوسرے عمل کی توفیق دیتے ہیں, نیک عمل کے بدلے میں نیکی کی توفیق دیتے ہیں, اور برائی کے بدلے میں مزید برائی اس سے کرواتے ہیں. یہ شریعت کا قاعدہ ہے, شریعت کا قاعدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علیکم بالصدق فان الصدق يهدي الى البر, تم سچائی کو لازم پکڑے رہو اس لیے کہ سچائی نیکیوں کی طرف لے جاتی ہے, یعنی سچائی نیکیوں کا سبب بنتی ہے. گویا نیکی کا جو انعام ہے, نیکی کا انعام آخرت میں ملنے والا ہے, نیکی کا انعام دنیا میں بھی ملنے والا ہے, نیکی کا ایک انعام یہ بھی ہے کہ نیکی کے بدلے آدمی کو مزید نیکی کی توفیق ملے, نیکی کے بدلے نیکی کی توفیق ملے. اور ویسے ہی گناہ کی سزا آخرت میں ملنے والی ہے, گناہ کی سزا اللہ چاہے تو دنیا میں دے سکتے ہیں, لیکن گناہ کی ایک سزا یہ بھی ہو سکتی ہے کہ گناہ کے بدلے میں اللہ تعالیٰ دوسرے گناہ تک آپ کو کھینچ کے لے جائے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو ویسے ہی یہ بات بڑی اہم ہے کہ شریعت میں نیت کو جب یہ کہا گیا کہ نیت کرنے پر آپ کو نیکی ہے, تو آپ کو جو ہے خیر کے کام کے کرنے کی نیت رکھنی چاہیے. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس نیکی نیت کے نتیجے میں, جیسے یہ اصول ہے شریعت کا, اس کے نتیجے میں اس نیک کو کر لینے کی بھی توفیق دے دے آپ کو. اس کی طرف جو ہے مطلب توجہ ہونی چاہیے. عام طور پہ جو لوگ ان سب چیزوں کو نظر انداز کرتے ہیں اس کی طرف توجہ رہے خاص طور پہ. تو یہ شریعت کا ایک اور اہم اصول معلوم ہوا کہ نیکی اگر آدمی ارادہ کر لیتا ہے تو تبھی لکھ دی جاتی ہے ایک, اور اگر کر لیتا ہے تو 10, اور 10 سے لے کے 700 تک. اب یہ 10 سے 700 تک کا کیا معاملہ ہے؟ تو کہا کہ یہ جو ہے کیفیت کا مسئلہ ہے. نیت سب کے پاس ہوتی ہے, کیفیت نہیں سمجھا سکتے آپ لوگ. دل کا جو ارادہ ہوتا ہے ہر آدمی جو ہے مطلب ایک ہی اخلاص جو ہوتا ہے نیت میں, جو اخلاص ہوتا ہے وہ کس درجے کا ہے, کس درجے کا ہے. تو 10 سے لے کر 700 درجات کے درمیان لوگ جو ہے اس میں بٹے ہوئے رہتے ہیں, کیٹیگریز جو مطلب جو ہے ہوتے ہیں. تو فرسٹ کیٹیگری کا آدمی الگ ہوتا ہے, لاسٹ کیٹیگری کا آدمی الگ ہوتا ہے. تو دل کی جو کیفیت ہوتی ہے, دل کے اندر ایمان جتنا زیادہ, اللہ تعالیٰ کی رضا جتنی زیادہ ہوتی ہے, اخلاص جتنا زیادہ ہوتا ہے اتنا زیادہ اسے ثواب, اور جتنا کم ہوتا ہے اتنا کم. لیکن نیکی کرنے پر کم از کم 10 گنا ثواب ملتا ہے. اسی لیے سلف میں سے بعض نے ایک جملہ کہا کہ انما تفاضلوا بالارادات ولم يتفاضلوا بالصوم والصلاه. کہتے ہیں کہ
متقدمین سابق جو لوگ گزرے ہیں ان کے درمیان اللہ تعالیٰ کے پاس جو فرق مراتب مرتبے کا جو فرق آیا ان کی نیتوں کی وجہ سے, ان کی نمازوں اور روزوں کی تعداد کی وجہ سے وہ اونچے نیچے نہیں ہوئے. اس لیے کہ عام طور پہ سلف میں جو ہے تقریباً سب لوگ جتنے سنن نوافل وغیرہ کا تقریباً سب اہتمام کرتے تھے. تو کہہ رہے ہیں کہ جو ہے تعداد نماز یا جو ہے روزے کی تعداد کی وجہ سے ان کے مراتب میں اتنا فرق نہیں آیا, جتنا زیادہ فرق جو ہے ان کی نیتوں کی اور ان کی دل کی کیفیتوں کی وجہ سے آیا ہے. تو بہرحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ 10 سے لے کر 700 گناہ تک یہ درجے ہیں نیکیاں کر لینے والے لوگوں کے, کہ ان کی کیفیت جیسی ہوگی ویسے اللہ تعالیٰ کے پاس ثواب ملے گا. ہماری یہ ساری گفتگو جو چل رہی تھی یہ نیت کا جو ایک پہلو ہے, نیت جو شریعت کے اندر مطلوب ہے عمل کے لیے ضروری ہے جو فقہا کا جس سے گفتگو کرتے ہیں کہ بغیر نیت کے عمل صحیح نہیں, فقہا جس پہ گفتگو کرتے ہیں وہ بات تھی ہماری. ہے سمجھ میں آئی نا انشاءاللہ یہ بات؟ اگر کوئی بات نہیں سمجھ میں آئی ہو تو اسے پوائنٹ آؤٹ کر کے رکھ لیں, انشاءاللہ اسے پھر ریپیٹ کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں. مقصد ہے سمجھنا, ہم لوگوں کو جو ہے سمجھ کے نکلنا ہے کچھ نہ کچھ انشاءاللہ. یہ پہلی بات جس میں جو ہم نے کہا کہ آدمی کی نیت جو ہے مطلب بغیر نیت کے عمل درست نہیں ہوتا, بغیر نیت کے عمل صحیح نہیں ہوتا, بغیر نیت کے عمل شرعی نہیں ہوتا, بلکہ وہ ایک حرکت ہو جائے گی, صرف اٹھنا بیٹھنا ہو جائے گا, منہ ہاتھ دھلنا ہو جائے گا, وہ وضو نہیں ہوگا, وہ نماز نہیں ہوگی جب تک نیت نہ ہو کہ اس کے ذریعے میں اللہ تعالیٰ کی عبادت چاہتا ہوں. وہ جو دل میں ارادہ ہونا چاہیے وہ نہ ہو تو اس کی بات, اور اس سے متعلق کچھ متفرق مسائل ہم نے سنے. نیت کا جو دوسرا پہلو جو عمل کی قبولیت کے ضروری ہے وہ ہے اخلاص. یعنی آدمی کے دل کے اندر ارادہ یہ ہو کہ میرا یہ کام صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہے, اور کوئی مقصد میرا نہیں ہے. میرا یہ کام صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اور کوئی مقصد نہیں ہے, اس سے جو ہے مطلب اور کوئی مقصد نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں اخلاص. نیت خالص ہونی چاہیے, نیت میں اخلاص ہونا چاہیے, کام صرف اللہ کی خاطر کرنا چاہیے, اللہ کی رضا مندی ہی مقصد ہونا چاہیے اور کوئی مقصد نہیں. یہ ساری چیزیں جو کہتے ہیں وہ یہ دوسرا حصہ ہے. کام جو ہے صرف اللہ کی رضا کے لیے کریں, کوئی اور کام نہ ہو, کوئی اور مقصد نہ ہو آپ کے پاس. کیا مطلب ہے نیت کے خالص ہونے کا؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اخلاص کی ایک بڑی اچھی مثال بیان کی, بڑی اچھی مثال. یعنی آپ, میرے خیال میں اس سے بہتر مثال نہیں ہو سکتی اخلاص کو سمجھانے کے لیے. قرآن مجید کی ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے مثال دی اخلاص کی, بڑی شاندار مثال ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ نحل 14 پارہ, اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. کہا اللہ تعالیٰ نے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, تمہارے لیے جانوروں میں چوپائے جو ہیں ان کے اندر عبرت ہے, نشانی ہے. کیا نشانی ہے؟ کئی نشانیاں ہیں, ان میں سے ایک نشانی ہے کہ نسقیکم مما فی بطون, ان کے پیٹ میں جو چیزیں ہیں جو غذا وہ کھاتے ہیں اس میں سے ہم کیا کرتے ہیں, خالص دودھ نکال کر تم کو پلاتے ہیں. اور یہ خالص دودھ کہاں سے؟ ممبئین فرسیوں و دم, گوبر اور خون کے درمیان سے نکل کر آتا ہے. سائغ للشاربین, پینے والوں کے لیے بہت ہی جو عمدہ ہوتا ہے. آیت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے اس میں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ خالص دودھ پلاتے ہیں, لیکن یہ دودھ کہاں سے نکل کر آتا ہے؟ آپ کو معلوم ہے انسان جیسے غذا کھاتا ہے جانور کھاتا ہے, جانور جو غذا کھاتا ہے اس سے کئی چیزیں بنتی ہیں. کچھ چیزیں خون کا حصہ بن کر انسان اس کے خون میں چلی جاتی ہیں, کچھ چیزیں جو ہے پیشاب کے راستے نکل جاتی ہیں, پیشاب کے راستے کچھ چیزیں دودھ بنتی ہیں, کچھ حصہ دودھ بنتا ہے اور کچھ حصہ جو گندگی بن کے گوبر کی شکل میں نکلتا ہے. اللہ تعالیٰ کہنا چاہتے ہیں کہ وہی غذا گئی اندر, لیکن دودھ جس وقت نکلا تو نہ تو اس میں آپ کو گوبر کا رنگ دکھائی دیتا ہے, نہ گوبر کی بدبو آپ کو اس میں آتی ہے, نہ خون کا رنگ دکھائی دیتا ہے, نہ خون کی بو اس کے اندر آپ کو آتی ہے. دودھ کا اپنا جو ایک ہے, اور نہ ہی جو ہے مسانے کے اندر جو پیشاب بن کے جاتا ہے اس کا رنگ دکھائی دیتا ہے, نہ اس کی کوئی چیز جو مطلب کوئی اثر اس کی بو وغیرہ آپ کو اس میں دکھائی دیتا ہے. خالص ہے, سفید بالکل خالص ہے, لبنن خالص, ایک دم صاف و شفاف سفید دودھ اللہ تعالیٰ آپ کو پلاتے ہیں. اخلاص اس کو کہتے ہیں.
खालिस जो कहते हैं, खालिस होना, किसी चीज का खालिस होना, प्योर होना जो बोलते हैं, प्योर जो प्योरिटी है, उसकी मिसाल अल्लाह ताला देने, देखिए कि कैसी है ये। अब जो सोच इसको जो आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह जो साइंस पढ़े हुए लोग हैं तो साइंस की इसमें आप हमसे ज्यादा अच्छी तरह समझते हैं कि इंसान के पेट में जाकर, ऐसा नहीं ना कि इसका अलग खाना उसका अलग खाना, एक खाने में जाने वाली गिजा जो है सिर्फ गोबर बनती है और एक खाने में जाने वाली दूध बनती है, ऐसी तो नहीं ना, सब एक ही जगह जाते हैं, एक जगह से जो है फिर वो निकलती है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कैसे जो मतलब खालिस दूध अल्लाह ताला, हकीकत में इखलास का मतलब यही है। इखलास का मतलब ये कि अल्लाह ताला की रजा जो एक दिल में एक इरादा होता है वो इतना हो कि उस पर दूसरे किसी भी किस्म का जरा असर ना हो। आपको मालूम है जिस तरह जो गोबर भी फुला भी सब जो उसी गिजा से निकलते हैं, वैसी इंसान के दिल के अंदर भी रियाकारी या दौलत का हुसूल या शोहरत हासिल करना जो भी है वो भी वहीं से होते हैं, इरादा वहीं उसी दिल से होता है जहां से आप अल्लाह ताला की रजा की नीयत करते हैं, वहीं से जो है इनकी दुनिया अगर हासिल करना चाहते हैं, दुनिया में नाम कमाना चाहते हैं, दौलत कमाना चाहते हैं, सबका इरादा कहां से करते हैं, उसी दिल से करते हैं। जिस तरह एक ही पेट से एक ही गिजा से ये दूध निकल कर आता है, वैसे ही आपकी ये नीयत अल्लाह ताला की रजा के लिए जो होनी चाहिए वो उसी मुकाम से होती है, लेकिन जिस तरह वो खालिस होते वैसे आपका ये इरादा अल्लाह ताला के लिए खालिस होना चाहिए। ये बहुत अहम है और ये बहुत मुश्किल है, ये बहुत मुश्किल है, ये वाकई बहुत मुश्किल है। सलफ के कुछ अकवाल आपके सामने जिक्र करूं कि सलफ ने बारहा ये बात बयान की, सलफ ने जो है बारहा ये बात बयान की, बयान करते हुए कहा कि जो है सलफ में से जो है मतलब किसी का कौल है, कहते हैं कि मुझे जो है अमल करने के लिए उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ी, उतनी मशक्कत बर्दाश्त नहीं करनी पड़ी जितनी ज्यादा उस अमल के अंदर अपनी नीयत को खालिस रखने के लिए मेहनत करनी पड़ी। यानी कोई अमल करने के लिए मालूम है, अब नमाज पढ़ना हो तो आदमी को बिस्तर छोड़ के उठ के आना, पूरा जो वजू करना, पूरा लिबास सलीके का पहनना, तैयार होके आना, फिर नींद को भगा के पूरी एक सुई के साथ दिमाग लगा के, एक सब है। कह रहे हैं अमल करने के लिए उतनी मेहनत मुझे करनी नहीं पड़ती जितनी ज्यादा उस अमल को खालिस रखने के लिए मुझे मेहनत करनी पड़ती, और बहुत मुश्किल है। वाकई मानिए, मैं यकीन मानिए, जिस आदमी ने इखलास का मफहूम समझा हो, इखलास का मतलब जिसने समझा हो, उस आदमी के लिए ये बहुत मुश्किल काम है। और अगर किसी को यह दौलत नसीब हो जाती है दुनिया का उतना ही ज्यादा खुशकिस्मत तरीन इंसान है वो। और मैंने अभी जो बात कही ना आपसे कि इन्नमा तफादलु बिल इरादात, कि सलफ में जो मर्तबे ऊंचे ऊंचे मर्तबों पर जो पहुंचे वो अपनी नीयतों की वजह से पहुंचे, अपने आमाल की कसरत और किल्लत की वजह से नहीं पहुंचे। वो नीयत की जो कैफियत होती है कि जितनी खालिस आदमी पैदा कर सकता है उतनी ज्यादा जो है उसके अंदर जो है मतलब अल्लाह ताला की तरफ से उसे होती है। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर जुमला कहते हैं, मा आलजतु शैअन अशद्द अलैया मिन नियती लिअन्नहा ततकल्लबु अलैह। कहते हैं सुफियान सौरी कि मैंने अपनी नीयत को संभालने से ज्यादा किसी चीज के अंदर मशक्कत का सामना नहीं किया, यानी अपनी नीयत को खालिस रखने के लिए मुझे जितनी मेहनत करनी पड़ी उतनी ज्यादा किसी में मेहनत नहीं करनी पड़ी, इसलिए कि हर बार वो बदल जाती है, मैं पकड़ पकड़ के रखता हूं लेकिन वो छूट छूट के निकलना चाहती है। ततकल्लबु अलैह, वो उलटने लगती है, पलटने लगती है, वो उस रुख पे नहीं रहती जिस रुख पे मैं उसे रखना चाहता हूं। ये हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह का ऐसे ही जो है कई एक है। इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह का जो है एक जुमला है, कहते हैं, रुब अमलिन सगीरिन तुअज़्ज़िमुहु नियया व रुब अमलिन कबीरिन तुसग़िरुहु नियया। इब्ने मुबारक कहते हैं कि बहुत से छोटे छोटे काम होते हैं लेकिन नीयत उनको बहुत बड़ा बना देती है। रुब अमलिन सगीरिन तुअज़्ज़िमुहु नियया, अमल बहुत छोटा सा होता है लेकिन नीयत उसको बहुत बड़ा बना देती है, बहुत बड़ा बना देती है। व रुब अमलिन कबीर, और बहुत से बड़े बड़े अमल होते हैं तो सगीरुहु नियया, नीयत उसको बहुत छोटा बना के छोड़ देती है, नीयत उसको बहुत छोटा बनाकर छोड़ देती है। और ये बहुत अहम है, अल्लाह ताला ने कहा वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, उनको हुक्म तो सिर्फ इसका दिया गया है कि वो जो है दीन को अल्लाह ताला के लिए खालिस करें, यानी इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की करें, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला की करें और किसी चीज की ना करें। इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने यह जो बात कही कि बहुत बड़ा अमल, बहुत बड़ा अमल उसे नीयत बहुत छोटा कर देती है, उसकी एक मिसाल सही बुखारी की एक, सही मुस्लिम की एक रिवायत में मिलती है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि तीन किस्म के आदमी जिनके जरिए जहन्नम को सबसे पहले जलाया जाएगा,
यानी जहन्नम, एक है जहन्नम में लोगों को डाल के जलाना, जैसे आग जली हुई है उसमें आप किसी को डाल रहे हैं जलने के लिए। हदीस के अल्फाज ये हैं, अव्वलु मन तुसअरु बिही मुन्नाब, तीन किस्म के आदमी हैं जिनके जरिए जहन्नम को दहकाया जाएगा, यानी वो सबसे पहले जहन्नम में दाखिल करके उनके जरिए जहन्नम को भड़काया जाएगा, यानी आग लगी हुई है पहले से जल रही है, तो आप क्या करते हैं उसे भड़काना चाहते हैं, तो या तो तेल डालते हैं या मजीद ताजा लकड़ियां डालते हैं ताकि और भड़के आग। तो जहन्नम जो पहले ही से जल रही है उसमें डालकर, जिनको जिनको डालकर आग को भड़काया जाएगा, तीन किस्म के आदमी। और जो चीज देखने की है वो ये कि तीन किस्म के आदमी कोई ऐसे वैसे लोग नहीं, ऐसे लोग हैं कि जिनका अमल, अमल सिर्फ अपनी जगह अमल की हैसियत से देखें तो अल्लाह ताला के नजदीक महबूब तरीन अमल है, महबूब तरीन अमल। तीन आदमी कौन है, अल्लाह हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सबसे पहले जो है, मतलब तीन आदमियों को बुलाया जाएगा, आगे पीछे तरतीब के साथ बता रहा हूं, तरतीब आगे पीछे हो सकती है, कि एक बयान फरमाए अल्लाह ताला एक मालदार को बुलाएंगे, मालदार को बुलाएंगे, बुलाकर अल्लाह तबारक व तआला जो है मतलब पूछेंगे कि हाँ बताओ मैंने तुम्हें इतनी दौलत दी थी, इतनी दौलत दी थी, इतनी दौलत दी थी, तुमने क्या किया। तो वह आदमी कहेगा कि अल्लाह ताला मैंने तेरे माल को लिया, तेरे माल को लेकर अपने रिश्तेदारों के हुकूक अदा किए और तेरी राह में मैंने खर्च किया ताकि तुझे, तू राजी हो जाए मुझसे। मालदार कहेगा ये बात तो अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कज़बत, तूने झूठ कहा, तूने झूठ कहा, तूने तो अल्लाह की राह में खर्च इसलिए किया ताकि कहा जाए कि बहुत सखी आदमी, बहुत सखी आदमी है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जो है मतलब अल्लाह ताला उसे कहेंगे कि ले जाओ, ले जाकर इसे जहन्नम के अंदर झोंक दो। हालांकि आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि इन सदकत ला तुतफिउ गज़ब अर्रब, सदका जो है यह रब के गजब को ठंडा करने वाली चीज है। अल्लाह को बहुत पसंद है अल्लाह की राह में खर्च किया जाने वाला अमल, लेकिन सिर्फ नीयत ना हो, नीयत ना हो या नीयत बदल जाए तो अल्लाह ताला ने क्या किया, सबसे पहले जहन्नम में जिनको दाखिल किया उनमें से इस आदमी को शामिल किया। दूसरे दर्जे पे अल्लाह ताला का, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया कि अल्लाह ताला एक ऐसे आदमी को बुलाएगा जो मैदान जिहाद में जिसकी जान गई होगी, बुलाकर अल्लाह ताला पूछेंगे तूने क्या किया, तो आदमी कहेगा अल्लाह ताला तूने मुझे जो है खूब कुव्वत दी थी, ताकत दी थी, मैं गया तेरे दीन की खातिर लड़ा और लड़कर मैं शहीद हो गया। तो अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे कि तूने झूठ कहा, तेरा मरना मेरे लिए नहीं था, कदब था, तूने झूठ कहा, बल्कि तू तो इसलिए लड़ा था कि कहा जाए बहुत बहादुर आदमी, तू बहुत बहादुर है ये कहा जाए, तेरे नाम, तेरे सामने दुनिया की शोहरत थी। तो अल्लाह ताला कहेगा कि तुझे वक़द कील, कह दिया गया, फिर उसके बाद उसे भी कहा जाएगा कि जाके जहन्नम में झोंक दो। हालांकि अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, वह ज़रवत सनामी हिल जिहाद, दीन की सबसे ऊंची चोटी जो है वो जिहाद फी सबीलिल्लाह। लेकिन अगर कोई आदमी नीयत में अगर खलल हुआ तो ये कौन बन जाता है जिसके जरिए जहन्नम को दहकाया जाता है। और तीसरे नंबर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ऐसे आलिम को लाया जाएगा जिसे अल्लाह ताला ने इल्म से नवाजा था, पूछेगा तूने क्या किया, वो लोगों से कहेगा अल्लाह ताला मैंने तेरे दीन की खिदमत की जो भी, तो अल्लाह ताला कहेगा क़ारिउल कुरान, हदीस के अल्फाज में कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ताला कहेगा कि नहीं, तूने कुरान पढ़ना या कुरान सिखाने का जो एहतमाम किया इसलिए किया लियुकाल, ताकि कहा जाए कि यह बहुत अच्छा कारी है, ये बहुत अच्छा कुरान पढ़ना जानता है, या अगर तफसीर में कहना चाहें तो उसका बहुत अच्छी जो है तकरीर करता है, ये कहा जाए। तो तुम्हारी नीयत वो थी, वो कद कील, तुमको कह दिया गया दुनिया में। तो वो आदमी जिसके बारे में अल्लाह के रसूल ने ये कहा था कि मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अजरि फाइली, एक आदमी अगर एक अच्छी बात बता दे दुनिया में, जब तक उसकी अच्छी बात, उसकी बताई हुई बात पे अमल होता रहेगा, उसका सवाब इकट्ठा होता रहेगा, अल्लाह के नबी ने कहा उसके जरिए जहन्नम को दहकाया जाएगा। नीयत आदमी को जो कहां से कहां ले जाती, वो काम जो उसे इंतहाई ऊंचे मुकाम पे रख सकते थे, तीनों के तीनों काम गैर मामूली काम है शरीयत की नजर में, अल्लाह के राह में खर्च करना, अल्लाह के राह में जान कुर्बान करना, या इल्म की नशर व इशाअत के लिए कोशिश करना, तीनों के तीनों काम जो है मतलब गैर मामूली काम है, लेकिन नीयत में इखलास ना हो तो अल्लाह तबारक व तआला के पास जहन्नम में सबसे पहले दाखिले का सबब बनते हैं। रावी कहते हैं कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस को बयान करते हैं, हमने सुन ली, मैंने बयान कर दिया, आपने सुन ली, हमारे और इनके ईमान का फर्क यही समझ में आएगा। रावी कहते हैं कि हजरत अबू हुरैरा जो मतलब इस हदीस को बयान करते हुए जो मतलब बार बार गश खाते, बेहोश हो जाते थे, फिर होश आता तो फिर हदीस सुनाते। क्यों? इसलिए कि उनको अपने दिलों की जो कैफियत है इखलास, उसका एहसास है उनको कि वो कहां है। और हमारे दिलों के अंदर जो मतलब इखलास किसको कहते हैं इसका इदराक ही नहीं, तो वो कैफियत हम कहां से पैदा कर पाएंगे।
और कहते हैं कि जो मतलब ये रिवायत जब हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला को सुनाई गई तो हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला रोने लगे, बहुत रोए, रोते रोते इतना रोए कि यहां तक कि वो भी बेहोश हो गए। कौन है? बादशाह है। आमतौर पर लोग कहते हैं कुर्सी पे बैठने के बाद जो है ऐसा नशा चढ़ता है कि फिर कोई चीज असर नहीं करती, लेकिन देखिए हजरत मुआविया ने हदीस सुनी तो कहते हैं जो मतलब हदीस सुनने के बाद इतना रोए कि जो बेहोश हो गए, बेहोशी तारी हो गई। मालूम यह हुआ कि जो है नीयत, ये नीयत जो है यही इंसान को अल्लाह तबारक व तआला के पास जो है मतलब कामयाब व कामरान कर सकती है। ये नीयत ना हो तो फिर आदमी जो है तबाह व बर्बाद हो जाएगा। तो इखलास नीयत ये हमारा दूसरा अहम मसला है, यानी नीयत में खालिसतन लिवजहिल्लाह काम होना चाहिए, अल्लाह की रजा की खातिर हो, कोई और मकसद ना हो हमारे सामने, अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए, यही हमारा मकसद हो। अब इसमें एक मसला अहम है, उस मसले को बताकर बात को मैं समेटने की कोशिश करता हूं, इसलिए कि तकरीबन डेढ़ घंटा होने जा रहा है, शायद बात बहुत ज्यादा हो जाएगी। मैं ये बता रहा था कि नीयत जो है, अब इस नीयत का जो मुकाम होता है, देखिए अमल से पहले भी होना चाहिए इखलास, जो इखलास कह रहे हैं कि सिर्फ अल्लाह ताला की रजा मकसूद हो, अमल करने से पहले भी होना चाहिए, अमल करते हुए अमल के साथ भी होना चाहिए इखलास, और अमल करने के बाद भी होना चाहिए इखलास। अमल से पहले भी, अमल के साथ भी, अमल के बाद भी, ये तीनों मरहलों में इखलास होना चाहिए आदमी के अंदर। बहुत से लोग हैं, बल्कि हम हैं, किसी और की क्या बात करें, हम अपने नफ्स में देखें, हम अपने आप को देखें, कई काम ऐसे हैं कि बड़ी कोशिश के बाद सही, बड़ी मेहनत के बाद सही, बड़े मुजाहदे के बाद सही, इब्तिदा में नीयत को खालिस कर लेते, नहीं अल्लाह के खातिर करेंगे और किसी की खातिर नहीं करेंगे, ये नीयत हो जाती है। लेकिन जब अमल शुरू कर देते हैं, अमल जारी रखते हुए, तकरीर शुरू करते वक्त नीयत में इखलास था, लेकिन तकरीर जब जारी थी लोगों को के ऊपर असर होता या लोगों को देखा वाह वाह कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो वहां से नीयत जो मतलब बदलने लगती है। दावत तबलीग का काम शुरू किए, नीयत में इखलास था, लेकिन काम करते करते जब कामयाबी मिलती गई, नीयत में जो है मतलब इखलास खत्म होकर रह जाता है। अल्लाह की राह में खर्च करना शुरू किए, राह में जो मतलब अल्लाह की राह में खर्च करना शुरू किए, मुखलिस थे, लेकिन जब लोगों की तारीफ सुनने लगे दरमियान में, तो खर्च करने के दौरान जो लोगों को देते हुए जो एहसास कि मैं ऊंची जगह में दे रहा हूं, दिल के अंदर एहसास पैदा हुआ, नीयत इखलास खत्म हो गया। ये बहुत खतरनाक मसला है। सुफियान सोरी ने यह जो बात कही कि मआलजतु शैअन अशद्द अलैय मिन नियति, कि मैंने किसी चीज को संभालने के सिलसिले में उतनी मशक्कत नहीं बर्दाश्त की जितनी ज्यादा अपनी नीयत को संभालने में। यह बड़ा अहम मसला है। तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि इब्तिदा में मुखलिस होते हैं, दरमियान में इखलास उनसे छूट जाता है, और कुछ खुशकिस्मत ऐसे भी होते हैं कि अल्लाह ताला की तौफीक से वो इब्तिदा में भी मुखलिस होते हैं, अमल खत्म होता है तब तक भी मुखलिस रहते हैं, लेकिन अमल खत्म हो जाने के बाद इस इखलास की दौलत को गंवा बैठते हैं। कैसे? उसकी तशहीर करके, उसको लोगों के सामने बयान करके, खर्च किया अल्लाह की रजा की खातिर, पैसा दिया, देते हुए भी इखलास बाकी था, लेकिन बात चली किसी वक्त फला मैंने भी इतना खर्च किया, मैंने भी उतना दिया, रियाकारी यहां आ गई। ये बड़ा अहम मसला है, नीयत का जो मसला है। देखिए सलफ के जो अकवाल हैं, मैं आपको एक मसला वो भी बता दूं आपको कि आप सलफ के अकवाल को कसरत से पढ़ने का एहतमाम करें, कसरत से पढ़ने का एहतमाम करें, उनको समझने का एहतमाम करें। उनके अंदर आपको जो रूहानियत मिलेगी, उनके अंदर जो आपको गहराई मिलेगी, उनके अंदर जो तरबियत आपकी होगी, वो किसी और चीज के जरिए मुमकिन नहीं। सलफ के अकवाल को कसरत से पढ़िए। देखिए नीयत के मामले में जो अकवाल सलफ के आए हैं, इनको अगर आप गहराई से पढ़कर अपने नफ्स का जायजा लें, तो ऐसे लगता है जैसे जो मतलब वो हम उस दुनिया में गए ही नहीं अभी। यानी वो दुनिया, जिस दुनिया में सहाबा जीते थे, जिस दुनिया में ताबईन जीते थे, जिस एहसास के साथ वो जीते, लगता है कि वो दुनिया अभी हमें नसीब ही नहीं हुई, वो दरवाजा हम पे खुला ही नहीं, वो कैफियत हम पे आई ही नहीं है। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह एक जुमला कहा करते थे कि इन फी दुनिया लजन्नतन मन लम यदखुलहा लम यदखुल जन्नत, कि दुनिया के अंदर एक जन्नत है, उस जन्नत में जो दाखिल नहीं होगा वो उस जन्नत में दाखिल नहीं होगा। वो इसी कैफियत के ताल्लुक से कहा करते थे कि दुनिया के अंदर इबादत की वो लज्जत और वो कैफियत, ये सारी चीजें जो होती हैं, उसको जब तक आदमी फील करना, जिसे कहते हैं महसूस करना पूरी तरीके से, वो जब तक नहीं होगा उसके अंदर वो कैफियत ही पैदा नहीं होगी कि वो जन्नत के अंदर, वो जो है बात है। तो सलफ के अकवाल को कसरत से पढ़ने का एहतमाम कीजिए। ज़िमनन बात मेरी आ गई थी, तो मैं ये कह रहा था कि पहले भी इखलास हो, दरमियान में भी इखलास हो, बाद में भी इखलास हो, ये तीनों पहलू जो है मतलब आदमी के अंदर होने चाहिए, तीनों में से कोई पहलू नहीं छूटना चाहिए, बड़ा अहम है शरीयत के अंदर। अब इसकी रोशनी में
कुछ मसले आपके सामने बयान करता हूं। मसला यह है कि अगर कोई आदमी शरई कोई अमल अल्लाह ताला की रदा के लिए जो काम करना चाहिए, अगर वो काम आदमी जो है गैरुल्लाह के लिए, पहले ही से नीयत है, नीयत पहले ही से दुनिया तलबी शोहरत के लिए करना चाहता है, तो यह अमल अल्लाह ताला के पास काबिल कबूल नहीं होगा, बल्कि यह शिर्क करार पाता है। यानी आपने जो काम अल्लाह के लिए करना था वह गैरुल्लाह के लिए किया, गैरुल्लाह के लिए किया। तो किसी काम के अंदर इब्तिदा ही से नीयत फसफासिद हो, गलत हो, नीयत में खलल इब्तिदा ही से हो, तो वह काम कुल्ली तौर पर मरदूद है, वो कुल्ली तौर पर रद्द कर दिया जाएगा। ये पहली सूरत है, पहली सूरत है जिसमें आदमी जो है इब्तिदा ही से नीयत उसकी फसाद हो, फसाद नीयत में फसाद हो, खलल हो, कि उसका मकसद ही दुनियादारी है, नमाज पढ़ रहा है लेकिन मकसद क्या है, रियाकारी, दुनिया के सामने रियाकारी, मैं चाहता हूं नमाजी कहें लोग। और उसका अभी मैं हदीस में जिक्र कर चुका आपके सामने, तीन अफराद की जो हदीस जिक्र किया वही मिसाल है उसकी, कि अगर आदमी के पास पहले ही से नीयत में फसाद हो तो वह अमल अल्लाह के पास किसी सूरत मकबूल नहीं होगा, किसी सूरत में मकबूल नहीं होगा। आदमी ने जो है काम इब्तिदा में खालिसतन लिवजिल्ला शुरू किया, काम अल्लाह ताला ही की रजा के लिए शुरू किया, लेकिन दरमियान में उसकी नीयत में जो खलल पैदा हुआ, या उसे यूं समझिए कि जरा अल्फाज बदल के दूसरे अंदाज में बताता हूं उसको, कि शुरू से जो मतलब सिर्फ अल्लाह ताला के लिए किया और इसके बजाय अल्लाह के लिए किया तो अल्लाह के लिए, शुरू से गैरुल्लाह के लिए किया तो वो बर्बाद हो गया, भी बताए। दूसरी सूरत ये है कि आदमी किया शुरू से उसकी नीयत अल्लाह के लिए भी थी और अल्लाह के साथ कोई और मकसद भी था। पहली सूरत जो थी वो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए, उसमें और कोई मकसद नहीं था, ये अल्लाह के पास मकबूल और खालिसतन दुनिया के लिए था, वो अल्लाह ताला के पास मर्दूद, बात खत्म हो गई। दूसरी जो सूरत है वो ये कि आदमी अमल कर रहा है और अमल करते वक्त इब्तिदा ही से दो नीयतें हैं उसकी, इबादत का भी जज्बा है साथ में जो है मतलब रियाकारी भी है, इबादत का भी जज्बा है साथ में दूसरा मकसद भी है, तो ऐसे अमल का हुक्म क्या है, क्या यह अमल मकबूल होगा कि नहीं होगा, इसे सवाब मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इसमें जरा तफसील है, इसमें जरा तफसील है, इस तफसील को जरा अच्छी तरह समझिए। अगर कोई आदमी बैक वक्त दो नीयतें रखे हुए कि अमल भी अल्लाह ताला की रजा भी चाहिए और उसके साथ उसे जो है मतलब दुनियादारी भी, दुनियादारी में अगर रियाकारी मकसूद है, अगर रियाकारी मकसूद है, जैसे जो है नमाज पढ़ रहा है ताकि जो अल्लाह की इबादत भी हो साथ में जो है अल्लाह ताला के दुनिया वाले मुझे नमाजी भी कहें, तो ऐसी इबादत मरदूद होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अन अग्ना शुरकाई अन शरीकी, के दो शरीकों में से या कई शुरका में मैं सबसे बड़ा बेनियाज हूं। मन अमिल अमलन, जो आदमी जो है मतलब कोई अमल करे, अशरक फीहि मअ गैरी, जिसमें मेरे साथ किसी और को भी शरीक कर देता, तरक्तुहु व शिर्कहु, उसे और उसके शिर्क को छोड़ देता हूं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए। तो अगर आदमी रियाकारी मकसद हो, मैंने कहा दो नीयतें बैक वक्त हों तो इसमें तफसील है, और तफसील का पहला नुक्ता यह बता रहा हूं कि अगर अल्लाह की रजा के साथ रियाकारी मकसूद है तब फिर वो क्या होता है, अमल अल्लाह के पास जाये होता है, अल्लाह के पास वो अमल जाये करार पाता है। लेकिन अगर कोई आदमी ऐसा कोई अमल करता है जिसमें उसे दुनियावी फायदा भी मिलने वाला है, उसे दुनियावी फायदा भी मिलने वाला है, जैसे मिसाल के तौर पर जिहाद, जिहाद है, जिहाद में जो है मतलब वो लड़ने जा रहा है और जिहाद में आमतौर पे अगर फतह नसीब होती है तो माल गनीमत भी मिलता है। यहां एक आदमी की नीयत ऐसी है कि वो जिहाद में अल्लाह की रजा भी चाहता है साथ में माल गनीमत भी चाहता है, इसमें वो बात तो मुश्तरक है, पहली जो मिसाल दी मैंने नमाज रियाकारी की नमाज में, इसमें और इसमें एक बात मुश्तरक है कि बैक वक्त दो नीयतें, इस हैसियत से दोनों शरीक हैं, लेकिन इस हैसियत से अलग है कि रियाकारी नमाज के नतीजे में उसे कुछ हासिल होने वाली नहीं थी, उसने अपनी तरफ से दाखिल की है, लेकिन जिहाद के अंदर एक चीज पहले से मौजूद है। तो कहा कि इस सूरत में अगर ऐसा अमल है तो इस सूरत में अमल पूरी तरीके से बातिल नहीं होगा, इस सूरत में अमल पूरी तरह से बातिल नहीं होगा, बल्कि आदमी को जिहाद का भी सवाब मिलेगा लेकिन कम मिलेगा, जिहाद का सवाब कम मिलेगा और उसके साथ जो है उसे
इसका भी गनीमत का जो हिस्सा है वो भी मिलेगा। ये दोनों चीजें उसे मिलेंगी, कब? जब उसके अंदर फी नफसी वो चीज मौजूद हो। ये तफसील क्यों की? रियाकारी के मसले में कह दिया कि नहीं दो मिक्स हैं इसलिए जो है रद्द है, और यहां माल गनीमत के मसले में कहा कि नहीं यहां जो है मतलब सवाब मिलेगा, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस की वजह से। सही मुस्लिम की एक रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं कि इन्नल गुज़ात इज़ा गनिमु गनीमतन تعجلوا ثلثي اجرهم فان لم يغنموا شيئا تم لهم اجرهم۔ عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں لڑنے والے جب وہ مال غنیمت حاصل کر لیتے ہیں، جب مال غنیمت کو حاصل کر لیتے ہیں، تعجلوا ثلثي اجرهم، تو اپنے اجر کا دو تہائی حصہ، دو تہائی کا مطلب ٹو تھرڈ، तीन तीन हिस्से थी एक चीज के तीन हिस्से जो होते हैं उसमें से दो हिस्से, दो तिहाई हिस्सा वो जो है वक्त से पहले ले ले रहे हैं अपने अजर में से, और अगर नहीं लेते हैं गनीमत का माल नहीं मिलता है कुछ भी तो तम लहुम अजरहुम उनको उनका पूरा अजर मिलेगा। अब यहां एक मसला समझ लें, पहले इस मसले को समझ लें फिर जो मसला उसकी तरफ आते हैं। अगर कोई आदमी अल्लाह ताला की रजा की खातिर सिर्फ जिहाद किया, उसकी नीयत सिर्फ अल्लाह ताला के लिए जिहाद करना था, और उस आदमी को जो है बाद में माल गनीमत भी मिला तो उसका अजर भी मुकम्मल है और माल गनीमत भी उसका अपना है, उस माल गनीमत को लेने की वजह से उसके अजर में किसी किस्म की कमी नहीं आएगी। वो आदमी जिसकी नीयत खालिस थी, वो आदमी जिसकी नीयत खालिस थी उसके अजर में कमी नहीं आएगी, वो आदमी क्या करेगा माल गनीमत भी लेगा। दूसरा आदमी वो है जिस आदमी की नीयत में जो है माल गनीमत पहले से शामिल था। अब इस आदमी की दो हालतें हैं, माल गनीमत मिला ही नहीं, गया जिहाद तो करके आया माल गनीमत मिला ही नहीं, तो उसे जिहाद का पूरा पूरा सवाब मिल जाएगा। और अगर माल गनीमत भी मिला तो माल गनीमत मिलने की वजह से टू थर्ड यानी दो तिहाई हिस्सा जो है वो माल गनीमत के तौर पे आ गया, एक तिहाई हिस्सा ही उसे जिहाद का सवाब मिलेगा। तो इससे क्या मालूम हुआ कि अगर नीयत में पहले ही से, नीयत में पहले ही से जो है इस किस्म का मामला हो तो यहां यह तफसील रखी जाएगी कि आदमी जो है, आदमी पहले ही से नीयत में खलल रखे हुए था तो इसकी वजह से अगर रियाकारी का पहलू हो तो कुल्ली तौर पे अमल जाये हो जाएगा, उसकी हैसियत ही नहीं होगी, मकबूल नहीं होगा। और अगर रियाकारी से हटकर दुनिया की कोई चीज मतलूब थी जो उसके नतीजे में हासिल होती है आमतौर पर, वो अगर मकसूद थी तब फिर उसकी वजह से दो थर्ड अजर जाये होगा, एक तिहाई हिस्सा उसे मिलेगा। अब दूसरी सूरत यह है कि आदमी ने अमल खालिसतन लिवजिल्ला शुरू किया, सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के लिए अमल शुरू किया, बाद में जाकर जो है हुआ ये कि उसकी नीयत तब्दील हुई। तब्दील कैसे हुई? दिल के अंदर उसके ख्याल पैदा हुआ, रियाकारी का ख्याल उसके अंदर पैदा हुआ, तब फिर वो क्या होगा, वो अमल मकबूल होगा कि नहीं होगा, तो इसमें तफसील है। मेरे ख्याल में दर्स को यहां रोक लेते हैं, और इस हदीस के और कुछ चीजें हैं इसे जो मतलब अगली नशिश में मुकम्मल करके बाद दूसरी हदीस को हम शुरू करते हैं, इसलिए कि देख रहा हूं शायद लोड ज्यादा हो गया, कुछ लोगों पे महसूस कर रहा हूं इसका असर। ठीक है, वल्लाहु तआला आलम, व सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।